Yeah, can you hear me? Yes. Thanks. So good afternoon and thank you everyone for joining us this afternoon. It's World Water Day today and the theme is valuing water. It was International Women's Day on the 8th and we wanted to make use of both these occasions to be talking about women's leadership in WASH, especially during COVID times. We had actually sent out application for people to send in their stories with respect to women's leadership in WASH during COVID times. I'll speak both in English and Hindi because there are people joining us from different parts. तो हमने मार्च के दौरान एप्लीकेशंस मांगे थे काफी लोगों से कि अगर विमेन्स लीडरशिप पे पानी और स्वच्छता के ऊपर अगर लोग शेयर करना चाहें तो उन एप्लीकेशंस को शेयर करें. हमारे को काफी एप्लीकेशंस मिले. हम लोगों ने इस टाइम पे 6 से 7 स्टोरीज को सिलेक्ट किया है इस वेबिनार के लिए. हम और भी शेयर करेंगे एक कंपेंडियम में, एक स्टोरी बुक स्टोरीज के कलेक्शन में इन अ कंपेंडियम. एंड इफ यू वांट टू शेयर स्टोरीज यू कैन कंटिन्यू टू डू सो टिल द एंड ऑफ दिस वीक. वी वांटेड टू एक्चुअली पिक अप फ्रॉम आवर लास्ट वेबिनार वेयर वी स्पोक ऑफ कैपेसिटीज इन द वॉश सेक्टर टू डिलीवर सस्टेनेबल वाटर एंड सैनिटेशन सर्विसेज. एंड वी स्पोक ऑफ द IWA स्टडी व्हिच मेंशन दैट there's disproportionate representation of women in the WASH sector, especially talking about professionals. And when we see the estimates, global estimates of WHO with respect to the healthcare system, we know about 70% of these are women, but they're mostly frontline workers. We wanted to use both these experiences and bring out as many stories from different walks of life. Women who work in the WASH sector and especially have contributed to the COVID pandemic response. So we'll be sharing stories from about 7 states today. We have community members, SHG members, mukhyas, sarpanch, ASHA workers, and colleagues from colleague organizations like UNICEF and WaterAid. The way we have planned out today's session is, so we're going to be sharing stories in four clusters. And this is a mix of verbal narratives, question and answers, and also videos. So hum ek to baat cheet karenge aur ek video share karenge four clusters mein. In each of these clusters, we'll have 3 stories, after which we break for a brief Q&A and then get back to the other one. So we're going to start with the first. My colleague Arpita is going to take on. Arpita, you have people from Neeru Ben from Gujarat and from Odisha and Tamil Nadu joining in. So you could take on from here. Thanks. Yes. Thank you so much, Ruchika, and thank you everyone, and a warm welcome and good afternoon. Like Ruchika mentioned, that we have been able to collect different stories, and like I always feel that, you know, what life is, and life is always about the stories of different people and how it keeps on inspiring each one of us. Just to begin with, I think we would like to hear from Neeru Ben. Neeru Ben is from Ahmedabad, Gujarat. She represents an organization as a field organizer named Mahila Housing Trust, which advocates for safe and sustainability habitat and participatory governance. There's a video which is mostly about her journey and how she as a leader came forward during the times of COVID and what were the challenges she faced to involve households in using toilets. Let's hear it from her. And also, she's also with us as well. So can we have the video first and then maybe we can speak to her for a while? Yes, I'm going to start playing the video. Yeah, thank you. नमस्ते, मेरा नाम नीरू बेन है.
मैं महिला हाउसिंग सेवा ट्रस्ट में मैं फील्ड ऑर्गेनाइजर का काम करती हूँ और स्लम विस्तारों के अंदर था जुलाई महीने में जब भी मैं यहाँ पर आई थी एक्चुअली तो मैंने देखा था कि 300 मकान है सो hope that's okay with you and we will be sharing the link of the recording if you have questions in between please keep putting them in the chat so that we can take it up in the Q&A ये सेशन रिकॉर्ड किया जा रहा है और अभी शाइनी वीडियो चलाने वाली है नीरू बहन का जो गुजरात में काम करती है कम्युनिटी मोबिलाइजर के तौर पे एमएचटी के साथ महिला ट्रस्ट हाउसिंग ट्रस्ट सॉरी नीरू बहन आप आपको हमारी आवाज सुनाई दे रही है सभी मेरा नमस्ते तो हम आपका वीडियो पहले चला रहे हैं और फिर आपसे बात करेंगे ओके मैडम थैंक यू दिखाई दे रहा है वीडियो सबको नो चाइनी यू आर शोइंग योर आउटलुक यू नीड टू शेयर द राइट स्क्रीन दिस इज नॉट माय स्क्रीन व्हिच इज बीइंग शेयर्ड या दिस इज नॉट शाइनी स्क्रीन व्हिच इज बीइंग शेयर्ड सम अदर समबडी एल्सस स्क्रीन There's a dear sir, so it's yeah. Chaitali, can you support us now? Yeah, actually, I just switched off that screen which was being shared. Yeah. Let me play it now. Can you see my screen now? Yeah. Yes, I can see Mahila Housing Seva Trust. Yeah. Go ahead. Namaste. Yes. मेरा नाम नीरू बहन है. मैं महिला हाउसिंग सेवा ट्रस्ट में मैं फील्ड ऑर्गेनाइजर का काम करती हूं और स्लम विस्तारों के अंदर था जुलाई महीने में जब भी मैं यहां पर आई थी एक्चुअली में तो मैंने देखा कि यहां पे 300 मकान है 300 मकान में से 54 घर ऐसे हैं जिसमें एक्चुअली में टॉयलेट है ही नहीं है और जब मैंने यहां पे देखा कि यहां पे बहन बेटियां सबको बाहर टॉयलेट जाना पड़ता है तो तब क्या है कि कोरोना के वायरस इंक्रीमेंट में ऐसा था कि कोरोना हवा में फैलता है और बीमारी बढ़ती है और एक साथ जाएंगे तो फिजिकल डिस्टेंस भी नहीं रहने वाला है इनका तो ये सोच के लोग कोई खाना कम खाते थे बाहर जाने में दिक्कत आती थी तो जब मैंने जाना तो इनको समझाया कि अब टॉयलेट आपके घर में आप बना लीजिए तो आपकी दिक्कत आगे नहीं आएगी तो इन्होंने बोला कि मैंने बोला आपको 2000 रुपये आपको पे करने हैं बाकी हमारी संस्था आप पे कर देगी पैसा ये बोले कि हमारे पास तो पहले भी ऐसा हो चुका है 1500 रुपया बैन लेके चले गए थे कुछ किया भी नहीं है उन्होंने हमारे लिए और हमको विश्वास नहीं आता किसी पर भी अभी फिर मैंने बोला कि विश्वास तो करना पड़ेगा हमारे संस्था में से हमको भेजा है और हमारे संस्था में सब विश्वास से ही काम होता है तो आप भी ट्रस्ट करोगे तभी काम होगा ना विश्वास पर तो सब दुनिया टिकी हुई है एक दूसरे पर आज से आसमान टिका है सब इंसान एक जैसा नहीं होता है पाँच उंगली अपनी एक सर की नहीं है तो इस तरह से क्या इंसान भी जिससे नहीं होते तो उन्होंने ट्रस्ट किया तो मुझे पांच लोगों ने बोला कि हम पैसे तो है वो नहीं पाएंगे तो क्या करना चाहिए पैसे नहीं मैंने बोला आपके बच्चे हैं जब 10-10 रुपए के पैकेट खा सकते हैं लाला के तो बोले बुंद मुझसे घड़ा पड़ता है तो आप थोड़ा थोड़ा पैसा इकट्ठा करोगे तो 2000 रुपये हो जाएंगे तो बोला ठीक है तो इन्होंने जब मैंने बहुत समझाया समझाने के बाद इन्होंने मुझे पाँच लोगों ने पहले पेमेंट दिया पैसा देने के बाद मेरे पांच का जो टॉयलेट बना था 50 लोगों ने फिर बनाया नहीं 54 टॉयलेट इस तरह से यहाँ पर कंप्लीट हुए और जब बन गया तो मुझे इतना संतोष है एरिया के लोग भी बोलते हैं कि काम बहुत अच्छा किया है आपकी संस्था ने जब हम बाहर जाते थे तो कोरोना का डर था हवामान में फैलाता है तो नीरू बहन को बोला था घर घर टॉयलेट बना दिया तो अच्छा हो गया हम बच गए कोरोना से और मैं ऐसा मानती हूँ कि जब यहाँ पर इतना अच्छा काम हो चुका है तो आगे दूसरे एरिया में भी हम और काम करें और इसी तरह का काम आगे बढ़ता रहे यही मेरी उम्मीद है यही अपेक्षा है
वी हैव नीरू बहन विद अस. नीरू बहन, आपको आवाज आ रही है? हाँ जी, मुझे आपकी आवाज आ रही है. जी नमस्कार एंड स्वागत है आपका. वी कैन सी, हम आपको देख भी पा रहे हैं. तो तमाम दिक्कतों का सामना करते हुए आपने जो काम करा, आपकी सबसे बड़ी मोटिवेशन जो है इसको करने के लिए, इसमें सबसे बड़ा मोटिवेशन आपका क्या था? ये तो हम सबसे शेयर करें तो बहुत अच्छा होगा. प्रेरणा आपका क्या था? सॉरी, प्रेरणा में मुझे ऐसा था कि हमारे जो महिला हाउसिंग सेवा ट्रस्ट में है ना, हम लोगों को हमेशा से मतलब मोटिवेट हमको खुद को भी आगे से करते हैं. कहाँ का दिक्कत आती है तो उसको सॉल्यूशन कैसे किया जाता है. ऐसा नहीं कि मतलब कि मुझे नहीं है तो जैसे मुझसे सॉल्व नहीं होता है तो हम आगे हमारे मैडम को बोलते तो वो भी मुझे मतलब सपोर्ट करते हैं. एक दूसरे में ऐसा नहीं लगता, परिवार की तरह रहे संस्था में और एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं. मेरा मानना तो ऐसा है कि स्लम विस्तारों के अंदर आगे ऐसे काम होता रहे जो वास्तव में जो जरूरत वाले हैं, जिसको वास्तव में जरूरत है, ऐसे लोगों के लिए हमारी संस्था काम करती है और ऐसे लोगों के लिए आगे और भी काम करना चाहिए. जी जी जरूर. सबसे बड़ा आपका इस, या रुचिका आप कुछ पूछिए. मैं थोड़ा प्रश्न पूछना चाह रही थी कि आप महिला होते हुए आपको लगा कि आपका जो आप हर घर घर बात कर रहे थे उससे आपकी बात सुनी जा रही थी या नहीं सुनी जा रही थी, उस पे आपको कोई सोच है? हाँ जरूर से मैं आपको बताऊंगी. जब मैं वहां पर शुरुआत में गई ना एरिया में, सबसे पहले मुझे जुलाई महीने में एरिया दिया था क्योंकि तब तो आपको भी शायद मालूम है कि कोरोना चल रहा था. 2020 में 23 मार्च के बाद कोरोना स्टार्ट हुआ था. फिर जब मैं वहां पर गई ना एरिया में तो उन लोगों का ऐसा था कि आपके तरह तो काफी लोग आते हैं और जाते हैं, लिख लिख के भी जाते हैं और काफी लोग ऐसे हैं जो पैसा भी खा जाते हैं और काम भी नहीं करते. उन लोगों को ऐसा है, ऐसा मन में बहुत व्यू थे क्योंकि उनको हर किसी के, क्योंकि एक दो अपना अनुभव कैसा होता है, जैसे कि कोई एक व्यू था कोई एक दो इंसान हमारे साथ में गलत करता है ना, जैसे कि तो स्लम विस्तार के अंदर कैसा है कि लोग मजदूरी कागज बीनते हैं, लोग झाड़ू पोछा महिलाएं लगाती हैं ऑफिसों में, घर काम में बर्तन धोने जाती हैं, उनका पैसा बहुत बहुत मेहनत से या बहुत मजदूरी से उनके पास में पैसा होता है एक्चुअली. अब ऐसा पैसा कोई लेके चला जाए फिर दोबारा किसी पर ट्रस्ट करना उनके लिए बहुत मुश्किल होता है. इतना इजी नहीं होता जैसे हम सोचते हैं कि हम गए एरिया में सबका ट्रस्ट जीतना. सबसे पहले तो किसी का विश्वास को हासिल करना वो मोस्ट इम्पोर्टेंट है. मेरा मानना ऐसा है, मैं गई तो शुरुआत में मुझसे ही उन लोगों ने ऐसा बोला आप कैसे आए और गए, मैं लेकिन हार नहीं मानी. एक दिन गई, दो दिन गई, तीन दिन गई और पहले घर से शुरुआत करना शुरू कर दी. उन्होंने बोला कि एक मैडम, मैंने बोला ऐसा क्यों आपको ऐसा है कि, तो उन्होंने बताया मुझे जो उनके साथ हुआ वो कि मैडम 1500 रुपये एक महिला थी वो आके लेके गई, उन्होंने अपना कार्ड भी दिया, भाड़े के कई ऑफिस भी थी, हम लोग गए काम भी नहीं हुआ. अब बताओ हमारे साथ में ऐसा हो गया तो हम आप पे भी कैसे ट्रस्ट करेंगे. फिर मैंने उनको समझाया कि हर उंगली एक जैसी नहीं होती, हर इंसान भी एक जैसा नहीं होता है. एक बार ट्रस्ट आप करके देखिए तो सबसे पहले उन्होंने बोला कि ठीक है. अब वहां पे क्या 300 मकान बने हुए ऑलरेडी, 300 में से 54 घर ऐसे थे जिसमें टॉयलेट नहीं थे. तो मैंने सबसे पहले तो हमें क्या करना पड़ता है जब वहां पे जाते हैं ना, तो बच्चे के साथ में बच्चा बनना पड़ता है, बड़े के साथ में बड़ा, बूढ़े के साथ में बूढ़ा. यानी कि हम जैसे हैं ऐसे नहीं रहना है, हमको सामने किस तरह के लोग हैं, उनकी विचारसरणी कैसी है, उनके जैसा बन के रहना पड़ता है. थोड़ी देर के लिए मुझे भी उनके जैसा ही मिल जाना पड़ता है, जाते ही तो आपको एक्सेप्ट करने वाले नहीं है. फिर जब मैं वहां पे गई तो उन्होंने, मैंने उनको समझाया तो पांच लोग ऐसे थे. मैंने बोला आप पांच लोग सिर्फ मुझे 2000 रुपये आप मंथली दोगे ना तो हमारी संस्था बाकी का पेमेंट करेगी, और अगर आप हमें 2000 रुपये एक बार विश्वास करके पेमेंट करके देखिए, पांच लोग सिर्फ दीजिए, हम पांच का बनाएंगे टॉयलेट, उसके बाद में बाकी लोगों को ट्रस्ट हो तब आप लोग मतलब बनवा लेना. क्योंकि दिक्कत तो उनकी भी थी ना, वो भी सोचते थे, मुझे बताया उन्होंने कि नीरू बहन ऐसा है कि हमारे जवान जवान बहन बेटियां हैं, बहुएं हैं और टॉयलेट के लिए बाहर जाना पड़ता है उन लोगों को, और जब हम जाते हैं तो छेड़ा छाड़ी का भी प्रश्न होता है उन लोगों को. उसके अलावा
जीव जंतु जो कोरोना में वायरल हवा में जो फैलते हैं और कोरोना होता है उसको रिलेटेड भी उन सबको प्रॉब्लम थी, और सोशल डिस्टेंस जो बनाए रखना है अगर एक साथ जाते हैं तो वो भी नहीं हो पाता। तो उन लोगों को काफी मैंने समझाया, बहुत चर्चा की, उसके बाद कहीं जाके उन्होंने विश्वास आया मुझ पे। 5 लोगों ने मुझे पेमेंट दिया और पेमेंट देने के दूसरे दिन बाद मैं भी बीमार हो गई। हाँ, जो सच है वही मैं आपको बता रही हूँ एक्चुअली, क्योंकि मुझे बीमार हो गई मैं, मुझे कोई बीमारी नहीं थी लेकिन इतना बुखार जैसा था, थोड़ा थोड़ा खांसी था, लेकिन मुझे कोरोना नहीं था एक्चुअली में। अब बीमारी की वजह से मैं वहां पर नहीं जा पाई 3-4 दिन सलंग। अब उनके मन में क्या हो कि भाई पहले भी हमारे साथ में पेमेंट लेके गए हैं तो ऐसा हो गया तो शायद दोबारा तो ना हो जाएगा, उनके दिमाग में और दिल में ऐसा लगे ना, क्योंकि पैसा पहले भी उनका 1500 ऐसा हो चुका है। शुक्रिया। ये तो आपका जो शायद हमको इससे अच्छी सी सीख भी मिली कि आपकी यहाँ मतलब आपका सबसे बड़ा सीख क्या था कि इस पूरे जो चैलेंज को आपने फेस करा, इसके बाद सबसे बड़ी सीख आपके लिए क्या थी कि जब आप कम्युनिटी के साथ काम करते हैं, कोई ऐसा कोई अलग सा सीख जो आप हमारे हम में आप चाहते कि हम भी उसको सीखें, उसको फॉलो करें, तो ऐसा कौन सा सीख होगा जो आप हमको दे के जाना चाहती हैं? सबसे बड़ी सीख ये है कि विश्वास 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 ट्रस्ट करोगे ना आज से आसमान टिका हुआ। तो उन्होंने मुझ पर ट्रस्ट किया, कम्युनिटी ने मुझ पर विश्वास किया, मैं दवा खाने में गई उसके बाद भी भरोसा रहा कि नहीं एमएसटी से जो बहन आते हैं ना नीरू बहन वो प्रॉब्लम में है, इसके लिए नहीं आ पाए, आएंगे तो हमारा काम जरूर होगा। यानी सीख सबसे बड़ी एक है, विश्वास करना एक दूसरे पर बहुत जरूरी है, और सामने वाले इंसान को विश्वास दिलाना जरूरी है। विश्वास करना आसान है लेकिन विश्वास निभा के उस विश्वास को और नामुमकिन को मुमकिन बनाना ये चीज सबसे जरूरी होती है। जी जी शुक्रिया, थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच नीरू जी। आई थिंक हम इसके साथ हमारे अगले वीडियो की तरफ जाएंगे जो बबीता जी का वीडियो है। बबीता जी बारमपुर सिटी में रहती हैं, उड़ीसा में। बबीता जी बारमपुर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के साथ एक स्वच्छ सुपरवाइजर की पदवी पे काम करते हैं, एंड शी बेसिकली मॉनिटर्स बोथ सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट एंड फेकल स्लज इन हर एरिया। Let us look into her video and followed by a question answer with her, because we also have Bhavita with us today. Over to you, Shiny, for the video. There is no video for this, Arpita. This is a Q&A. Okay. So, I think the video is of Jayalakshmi from Tamil Nadu. राइट right. डू वी हैव बबीता विद अस? बबीता जी आप हमारे साथ हैं? यस जी जी। तो आपसे आप अपना थोड़ा सा अनुभव अगर हम सबको बताएं यहाँ पे तो अच्छा रहेगा, कैसे कोविड के दौरान आपने ऐसा क्या अलग किया और कैसे आपको वो करने के लिए आपको मोटिवेशन कहाँ से मिली, क्या प्रेरणा थी और किस तरीके से आप अपने रोल को आगे देखते हैं, ये सब चीजों के बारे में अगर थोड़ा सा बताएं तो बहुत अच्छा होगा। तरफ से काम कर रहे हैं, डोर टू डोर सेग्रीगेशन कर रहे थे और कोविड-19 में डोर टू डोर अवेयरनेस भी कर रहे थे, लोगों को समझा रहे से मास्क पहनने, हाथ धोने, साबुन से कार धोना आती है। और बबीता जी एक मिनट, ऑडियो थोड़ा आपका अनक्लियर है, माइक पास में ले लेंगे तो अच्छा होगा। साबुन में बार बार हाथ धोए, मास्क पहनने, इसे हम लोगों को समझा रहे थे, इसे लोगों को समझाने से उनको समझा और हम लोगों को मास्क पहने, बार बार साबुन हाथ धोने, ऐसे बोलते और
हर घर में जाकर के लोगों को समझा रहे थे, बेड कलेक्शन भी कर रहे थे और डोर टू डोर सेग्रीगेशन भी कर रहे थे करके, ऐसे हम काम करके बीमार में भी पड़ गए थे। हम कौन नेगेटिव है कौन पॉजिटिव है ये भी हमको नहीं पता था, तो इसको कराना हुआ है कि नहीं हुआ है, इसलिए हम लोगों को घर घर में जा करके समझा रहे थे और डोर टू डोर कलेक्शन भी कर रहे थे। और हम से भी पूरे स्टेट में सैनिटेशन कर दिए थे, उसने के बाद भी हम काम किए, कोई भी हमको दिक्कत हुआ ऐसे काम करके हमको कुछ लगा। हेलो, हाँ हाँ मैम, हाँ जी जी। तो कोविड के दौरान आपको किस तरीके के चैलेंजेस फेस करने पड़े? जैसे कोविड में तो मूवमेंट रेस्ट्रिक्टेड था और ज्यादा इंटरेक्शन करना भी पॉसिबल नहीं था, तो किस तरीके के चैलेंजेस आपको फेस करने पड़े थे और कैसे आपने उन लोगों को वो चैलेंजेस को फेस करा? तो फाइनेंशियल प्रॉब्लम, फिर भी हम कोविड के टाइम में काम करते प्रॉब्लम का दूर हुआ और लोगों को हेल्पिंग करने के बाद हमको भी लोगों को समझाने के बाद भी हमको अच्छा लगा। थैंक यू, थैंक यू सो मच। वी मूव ऑन टू आवर नेक्स्ट लीडर जयलक्ष्मी। Jayalakshmi is from Tamil Nadu. Jayalakshmi is from Tamil Nadu and she represents, I mean, she's been nominated by water.org. And we listen to Jayalakshmi's journey in her video. And we also have Jose, Mr. PM Jose with us, who's a senior program officer from water.org, to answer to any questions relating to Jayalakshmi's work or around COVID and her leadership during COVID. Yeah. பேசவா? குறிஞ்சி வட்டாரம், குறிஞ்சி வட்டாரத்தில் குமாரம் பகுதி நொண்டிசாமி களஞ்சியத்தில் நான் வந்து உறுப்பினரா. ஆனால் நான் பலன் நடந்ததுன்னா எங்கள் களஞ்சியத்துலவே நான் லோனு வாங்கி வீடே கட்டினேன். அப்போ வீடு கட்டும்போது எனக்கு வந்து இந்த கழிப்பறையை பற்றி முக்கியத்துவம் இல்லாமல் வீடு கட்டினா போதும், நம்ம வறுமையிலேருந்து வெளியே வந்து வீடு கட்டுறதே பெரிய விஷயம்னு வீடு கட்டினேன். ஆனால் கழிப்பறை கட்டலை. இப்போ கழிப்பறை வந்து இப்போ சமீபத்தில் இப்போ 3 மாதத்துக்கு முன்னாடி இப்போ கழிப்பறை நான் கட்டியிருக்கேன். இப்போ கழிப்பறை கட்டினதுக்கு பிற்பாடு இந்த கொரோனா வந்ததுனால இப்போ கழிப்பறை எவ்வளோ முக்கியத்துவம்னு இப்போ தான் எங்களுக்கு புரியுது. ஆனால் அந்த கழிப்பறை கட்டும்போது கடை வாங்கல, எங்கள் வீட்டுக்காரர் எங்கள் கூட ரொம்ப சண்டை ஓட்டார். எதுக்கு கடை மேலே கடை வாங்கிட்டுருக்குன்னு எங்கள் கூட சண்டை ஓட்டார். சண்டை ஓட்டாலும் பரவாயில்லைன்னு கழிப்பறைக்கு 20,000 கடை வாங்கி நான் கழிப்பறையை கட்டினேன். இப்போ அவரே யோசிக்கிறாரு, இப்போ இந்த கடை வாங்கி 20,000 கடை வாங்கி கழிப்பறை கட்டினது இப்போ எவ்வளவு ஒரு நல்லா இருக்குது, இப்போ வெளியில் போகக்கூடாதுன்னு தடை ஓட்டதுனால இப்போ கழிப்பறை இருக்கி பலன் நடந்துட்டுமே அப்படின்னு அவர் பெருமையாக பேசுகிறாரு. Hey, good afternoon all. Myself, Jose from water.org. This story of Jayalakshmi is from one of our signing partners called the Dan Foundation based at Madurai. So we captured this story around June 2020. In fact, she was briefly saying prior to, you know, she availed a loan for home improvement from Dan Foundation and constructed, and by that time, they have not prioritized toilet. However, just before 3 months, closer to 3 months before COVID, she has taken a loan, but her husband was totally against the loan because he was not in favor of having a toilet with the loan facility, but she single-handedly managed that and she constructed that. After the COVID struck, because of the lockdown challenges, her husband happened to be in coma, so they cannot move around. And at that point in time, she, I mean,
her husband valued the contribution of her wife, Ravi's wife, Jayalakshmi, and he was extremely proud of her wife, and they were usually, I mean, happily using the toilet. That was a brief story, but I'm looking forward to ask, respond to your questions, please. Arpita, can you hear? Yes, yes. It's a little patchy this side, actually. Maybe okay. It's just my internet, which is not very stable. Mr. Hosey, if you can talk a little bit about what typical challenges, because this is about taking a loan to build a household toilet, and what kind of challenges were there and how things were played around it, like how these challenges were met. Yeah, thank you. In fact, Jayalakshmi, she mentioned that in her brief story, she is a zonal head. She became a SHG member. Later, they have a federation model, and the federation head, and she is now a zonal head, federating 14 such federations. So, the challenges are, during the lockdown phase, their SHGs have been facing a lot of economical issues because they can't join together and repay the loans. One, they don't have enough livelihoods, mostly, that was a national phenomenon. However, in those areas also, they felt that. And most importantly, their mobility was stuck because people were got into homes. Because she, being a regional lead of that federation, so she used to travel within Madurai district frequently. So she could not travel around. And another challenge was the fear, not only among her own family, but across the members. She mentioned that, I have also interacted with her. She mentioned she saw in the TV, televisions, that drones were, sent to the playgrounds to watch the boys playing in the playground, and the boys were running scattered because of the fear, seeing the drone, because police is watching. That was the fear factor created, and so nobody, even men, were not going out of the home during the initial 3-4 weeks. It was very strictly followed up in this part. So it was fear, no income, their entitlement. A mandrega works were not happening. There was no money also available. So basically the challenges are many front, livelihood challenges, income challenges. So they could not able to get the money back from the SHGs. Yeah. Right. Thank you. Thank you for that response. And what has changed post-COVID now that we see that? Again, that's not an appropriate statement to make because we still see a spike in the numbers. But still, given the lockdown, there is no more lockdown. And what evolved from her role after the huge COVID period and the lockdown was over? Yeah, thank you. Thank you. In fact, she single-handedly, along with the Dawn Foundation staff members, have taken up the relief materials drive. So as part of their federation's response, 1,000 rupees worth grocery, then along with that mask, they also advised all the SHG members to wear masks and also hand washing materials. They provided the education through the social media, like wherever possible, they sent the messages through WhatsApp, etc. And they called through mobile to the members and asked them to follow the government advice. Having said that, so during that time, her husband also influenced some of their members around, and they have motivated 3 toilets from the her village itself. 3 new toilets happened after the COVID. Overall, she was happily saying, being the federation lead, she has contributed to, she has instilled, the motivated around 100 toilets in her region, but in her village itself, 3 toilets after the COVID.
So those were the, you know, like her leadership results came upon. Absolutely, absolutely. So through her leadership, she was able to motivate creation of more toilets within her own locality, as well as inspire other leaders around, which is the biggest thing what leadership can do. One important thing she also did was they had the federations, all federations together in Madurai district own a hospital, Sukham Hospital. So they referenced the people with fear, some symptoms to the hospital. So she took lead in that aspect also. That was one of the most important part of doing, considering the challenges and the fear factor involved. So she did that also. Thank you. Okay, thank you. Thank you so much. Hi everyone. Hi Ruchika, hi Shiny. This is Sarthak from Odisha, Barampur Municipal Corporation. Sarthak, yes. 1 minute, we'll just take you on again. Just a second. Thanks, Jose. We'll request you to come with questions in the chat box. We're going back to Babita ji. And Sarthak is going to help us translate because the connection was bad, and also she's more comfortable in Odia. वो उड़िया बोलती है तो वो उड़िया में बात करेंगी और सार्थक हमारे लिए ट्रांसलेट करेगा. सार्थक, इज योर कनेक्शन ओके? अच्छा अच्छा. तो बेसिकली सार्थक, वी हैड कपल ऑफ क्वेश्चंस फॉर बबीता जी. व्हाट मोटिवेटेड हर टू बी टेकिंग अप व्हाट शी डिड ड्यूरिंग द कोविड पैंडेमिक? Can I just suggest you to put off your camera because your audio was fine till the camera was off. Is it fine now? हाँ बेहतर है. Thank you. I will explain what she exactly told. To us, like Swachh Sathi was particularly engaged in door-to-door waste collection as well as management of waste during the pandemic. Also, he has been doing since last 3 to 4 years and engaged with the corporation for the coming to motivation exactly. Better her work. As she mentioned that she was working earlier like for the people and particularly in the sanitation, and like she wants to say that how can she leave that job? I mean that sanitation job, be it risky, risky to her health. She didn't back and stop doing this ambitious work. Helping the citizens to get rid of this global pandemic means like Barampur Corporation was one of the most affected city in the entire country or in the entire state with COVID-19. So like she was also she got positive with COVID-19 and many news related to where scientists focus were forced to consume disinfectant or take doses of disinfectant was really hurtful to her and her team members who were with whom she was working with. But despite of all those news and all those things which happened in the city and in the entire country, she didn't stop to work. She continued her job of working
as the sanitation worker for the citizens, and also she went door to door sensitizing people about the means like what is exactly about the means like how they can save their life and like they can contain the spread of coronavirus from getting, and they can stop themselves from getting infected with COVID-19. And also coming to the challenges while working, as she mentioned that they were very unaware about what exactly means like when they were moving door to door for sensitizing people or for collecting waste, they were not very there. It means like she was not very sure like who was means like there was no information about the affected, means which household is affected, and means not they means like who are at higher risk. So that was one of her challenges many. Considering other things like her livelihood, her livelihood was severely affected, and she faced many financial challenges during the lockdown period, and that had various direct and indirect impacts on her working conditions also. Apart from it, like she stood firm to mitigate the negative consequences of the pandemic, helping not only the citizens but also the urban local body, that is Burhanpur Municipal Corporation, and along with ensuring her occupational health and safety. Thank you, Sarthak. That's helpful to know. तो आपने शेयर किया कि काफी रिस्क भी ली थी बबीता जी ने डोर टू डोर हाउस कलेक्शन, मगर आइडिया नहीं था कि कौन से हाउसेस में इन्फेक्टेड लोग हैं और कहाँ नहीं है. सो और एंड में उनको भी एक्चुअली कोविड भी हो गया और लाइवलीहुड्स भी काफी इफेक्ट हुए थे. आई हैव अ कपल ऑफ क्वेश्चंस बट आई एम गोइंग टू कीप देम बिकॉज वी हैव क्वाइट अ फ्यू अदर स्टोरीज टू गो थ्रू. इफ पीपल हैव क्वेश्चंस डू कीप देम कमिंग ऑन चैट. We'll also ask colleagues like Sarthak to keep responding to them. I'm just going to pause right now. If anyone wants to ask a question, if you want to unmute and ask a question, otherwise we will go to the second round of stories that we want to share. Any questions we have? Or I could ask a question, and this is something which I'm asking generally to all the three of them who have really done a commendable job. What is that one recommendation you would have, given your challenges, your situation, the type of interventions which you did? What is that one recommendation you would like to? Aisa hota to acha hota. So what is that one recommendation which you would like to come up with? We can start with you, Neeru ji. Agar aap aisa kuch hai jo aap suggest karna chahti hain ki humko karna chahiye. उसमें ऐसा कुछ सुझाव है आपका जो कि ऐसा होता शायद पहले से तो ज्यादा अच्छा होता, ऐसा कोई सुझाव है आपका तो आप बताइए. नमस्ते मैडम जी. नमस्ते. हेलो. नमस्ते मैडम जी. मैं आपको ये बताना चाहती हूँ, मेरा सुझाव तो ये है कि अगर शायद किसी ने उनका विश्वास न तोड़ा होता तो शायद उनकी बेटर हालात जो है, ये जो टॉयलेट अभी बने हैं उससे पहले इन लोगों को इसका मतलब कि लाभ जरूर मिलता. क्यों? तो उनका विश्वास टूट गया था और काफी लोग लिख लिख ने जाने के बावजूद भी उनका काम नहीं हुआ, इसके लिए उनका भरोसा टूट गया तो उनको ट्रस्ट नहीं हुआ. अब जहां पर विश्वास दिलाया तो अच्छे से उनका काम हो गया, सबको घर घर टॉयलेट हो गए तो उनको बहुत अच्छा लगा, उनको लगा कि काफी अच्छा काम आप लोगों ने किए. यानी विश्वास, मेरा मानना यही है सभी के लिए कि सबसे जरूरी है विश्वास को पाना. एक बार विश्वास खो जाता है ना तो लाख रुपए हो लेकिन वो सब व्यर्थ है. रुपये ही सब कुछ जीवन में नहीं होता है. सबसे जरूरी है ईमानदारी, मौनिष्ठा हर इंसान में जो होनी चाहिए, और सामने वाले को भरोसा करवाना पड़ता है, उनको एकदम से नहीं आता है. एक बार, दो बार, तीन बार कोशिश करो. स्लम विस्तार के लोग दिल के बहुत अच्छे होते हैं, भले गरीब होते हैं लेकिन उनका दिल बहुत बड़ा होता है. ऐसे हम नहीं कहते कि
दिल करोड़ों का होना चाहिए, रुपया पैसा आज है और कल नहीं है. थैंक यू नीरज. Thank you. So one point from my side. So one quick recommendation can be, so these are very testing times, you know, we need to stay safe, definitely, even our members. Hello? Yeah. So to the maximum, encourage our partners and our members to use the benefits of the telecommunications, correct? The mobile usage. Stay connected with the clients through our, always stay connected and to the maximum use a mobile, WhatsApp or any other social forums, social media options to stay connected with your clients. This can be a recommendation considering the challenges we are undergoing. Thank you. ठीक है, thank you. बबीता से कोई suggestion सार्थक? अवेयरनेस कैंपेन कैंपेनिंग वगैरह जब भी तरफ से हो रहा था जो भी कर रहे थे ये लोग, द थिंग इज दैट शी वांट्स वांटेड टू टेल दैट दैट देयर शुड मींस देयर शुड बी करेक्ट इंफॉर्मेशन टू द सिटीजंस, मींस लाइक व्हेन देयर आर लॉस ऑफ देयर इज व्हेन देयर इज अ लॉट इंफॉर्मेशन सर्कुलेटिंग इन एंड अराउंड देयर शुड to get them in and get and help them to get rid all of all kind of like fear or anxiety, and because since she found that there was there was no correct information circulated among the citizens, and for that reason they were a bit afraid, they were anxious, citizens were the, and she wants to tell that there should be correct information spread during such kind of pandemic. Thank you, Sarthak. कि सही जानकारी और पूरी जानकारी सबको मिलनी चाहिए, और जो बीच में गलत जानकारी देते हैं तो वो मिथ बस्टिंग भी करनी चाहिए कि क्या जानकारी सही है और क्या नहीं. Exactly. और ये sanitation workers को specially बहुत help करता है amongst all other citizens. Thank you. We are going to move to the second cluster of stories that we have of women leaders. We are going to be showing a video which is, it comes from one of the artists, and then we'll have Priya or Bhavna talk about that. These are artists who work for behavior change communication. This is a story that comes from Rajasthan. Shiny B. Nana dasal aati ho dekh se dekhoi. Nana mein dekhi ho to mani dasal. हाँ, और अगर आपका पेट में कहीं गड़बड़ होगी तो पेट में गड़बड़ हुई. अरे मार साहब, अटे बात करवा देखो नहीं मार साहब दारू जी पानी पास में से हाथ धो लो. हां हां मार दा किस ने बढ़िया होता तबली में तो भाजी खा सब्जी अरे तो हाथ धोवा दो. अरे लालू जी एक बार मारी बात तो मानो, अने मैं आप हाथ धोवो बच्चे आपने बताऊंगा तो नहीं मैं हाथ धोवा हूं आपने कई भाई दो भी कई भाई दो तो भी नहीं पी. अरे पर मारी बात तो मानो, लाओ आप हाथ धो. अरे भैया ठाडा भेजिया है मां साहब कई बात नहीं दूसरा परा बनवावांगा. ए दया अरे मारा हाथ तो मिल गया रे साहब, मिल गया रे मारा हाथ तो मिल गया रे साहब, मिल गया रे. अरे रुको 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 कटे धुल गया हाथ ये देखो. अरे अट्ठी देखो कतरो मेल हो आपरे हाथ में, जा देखो जावा मशीन. कोई क्या माई बात हो कोई को माइक्रोस्कोप ओ एडी वे कोई अने नीचे हाथ रख राखियो दिखे नहीं बरोबर वो हाथ में गा जोड़ो है वो कोई माथे ऊपर भूंगलो भूंगलो. अरे यो हाथ में देखवारो काच है ओ थारी जोरी मशीन है. ओहो देखो मैंने कोई कोई मशीनों भी बनाई. हाँ आप देखो अने में अने में कहीं दिखे आपने उमर उमर मार सा
ओ कोई है सोन भगवान जरा जो कहा से आपने बताया नहीं तेरू कहा से कोई एक कोई उम्र जो वा उम्र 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 पंद्रह की उम्र जो वो तो हाथ अंगूर तो आंग जो हाँ नजर नहीं आवे और आपने बीमार कर देवे। अबे बताओ डालू जी आप साबुन लगाए हो? साबुन तो नहीं लगाया मार सा। अब आपने किस तरह हम जो मुँह की आप हाथ साफ नहीं वे हाँ अपने हाथ में कीटाणु खत्म नहीं हुआ है तो चिकन खत्म हुए हो पर हाँ साबुन लगाया यार बाद कीटाणु मर जाए साबुन लगाने कीटाणु मरे पा हाँ फिर बात करो अरे दारू जी हाँ वो पास में ही से अरे हाथ साफ तो कीटाणु पेट में नहीं जाए हाँ फिर बीमारी कट हुए तो हाथ धो लो चलो वो खेल मरे तो मजे में नहीं आए जो बाहर से लाओ ला मुंह दूं अरे Yeah, we have Priya and Bhavana. Bhavana, namaste. Bhavana ji, apne aap ko unmute kar lijiye ek baar. Ji. Namaste, madam. Namaste. To hum aap is video mein hai na? Ji. Great. Aap thoda bata sakte hain ki aap kya kaam karte hain? Aap artist hain. हाँ और आप ये जो वाटर सैनिटेशन हाइजीन पे आप क्या काम करते हैं और पिछले साल में जब कोविड हुआ है तो उसमें आपने क्या इस पे क्या काम किया है उसके बारे में अगर आप थोड़ा सा बता सकते हैं हमने हाथ धुलाई पे काम किया है समुदाय के साथ सिरोही और पाली जिले में हम लोगों ने काम किया है सीएमएफ और वन ड्रॉप फाउंडेशन के साथ लोगों को अवेयर करना है कि हैंड वॉश करना बहुत जरूरी है सोच जाने की बात खाना खाने से पहले और कोविड के टाइम में तो हम लोगों ने बहुत ज़्यादा मेहनत की है बहुत लोगों को अवेयर किया है एक्टिंग करने के बाद मतलब ड्रामा करके दिखाते हैं तो बहुत जल्दी लोगों को समझ में आता है चीज़ें तो आपके जैसे और भी काफी फीमेल आर्टिस्ट हैं जो इस पे काम कर रहे हैं हाँ एक और भी है अच्छा तो आप आर्टिस्ट प्रोफेशन से थे या फिर आप वॉश पे काम करते थे और फिर आपने इस पे काम करना शुरू किया नहीं नहीं मैं पहले से थी बचपन से मैं थिएटर वगैरह कर रही थी फादर के साथ टीवी सीरियल्स भी किए हैं मैंने काफी ठीक है हम दो और स्टोरीज लेंगे फिर वापस आपके पास आएंगे कोई प्रश्न के लिए थैंक यू हमारे साथ और भी जुड़े हैं शोभा देवी जो हैं झारखंड से शोभा दीदी आपको आवाज सुनाई दे रही है मेरी हाँ नमस्ते मैम नमस्ते नमस्ते आप मुखिया हैं एक गांव के है ना जी और ये कौन से जिले में पड़ता है बोकारो जिला है बोकारो जिला और आप कब से हैं मुखिया इधर जी मैं पंचायत चुनाव फर्स्ट में 2010 में लड़ी थी उस समय मैं पंचायत समिति थी और 15 में चुनाव लड़ी और मैं मुखिया बनी बढ़िया तो आपसे प्रश्न पूछना था आपका पिछले साल में क्या रोल रहा है आपने क्या ये कोविड कोरोना काफी फैला है इस टाइम पे आपने क्या भूमिका निभाई है और आपको इस भूमिका निभाने के लिए क्या इंटरेस्ट किया था आपको क्या लगा था किस कारण से आपको ये करना जरूरी है जी मैम सबसे पहले तो लॉकडाउन लग गया अचानक से तो लोग घरों में थे उसमें लॉकडाउन लगा तो मैं प्रशासन पदाधिकारी से यूनिसेफ के लोगों से बात किया कि लॉकडाउन लग गया तो मैं इस पंचायत की मुखिया थी मुखिया होने के नाते तो मेरी भी कुछ जिम्मेवारी थी कि यहाँ के लोगों ने मुझे दो बार प्रतिनिधि में चुना है तो यहाँ के लोगों के लिए मैं कुछ करूँ तो सबसे पहले तो मैं
अपने से प्रचार प्रसार किया अपने गांव में, लोगों को घरों से बोले बाहर नहीं आना है, आपको जो जरूरत है मैं वो आपके घरों तक पहुंचाने का काम करेंगे। तो ये करने लगे हम। फिर इस बीच जो है लॉकडाउन बहुत बढ़ गया, जिनके घरों में राशन थे और जिनके घरों में नहीं थे, दोनों को बहुत परेशानियां का सामना करने पड़ने लगा। इस बीच में हम प्रशासन से बात किए, उस समय तो ये नहीं था कि ब्लॉक नहीं जाना है, घर से बाहर भी नहीं निकलना है, उस परिस्थिति में बात किए तो उसमें ये लगा कि सबसे पहले हम जो है लेटर बनाना शुरू किए, लेटर बनाए और पदाधिकारी से यूनिसेफ के लोगों से मोबाइल से जुड़े पहले और जुड़े और उनको जो है लिख करके दिए कि यहाँ का पर ये समस्या है। तो सबसे पहले उन्होंने कहा कि आपको आने की जरूरत नहीं है, आप अपना लेटर बनाओ, चिट्ठी बनाओ, जो भी समस्या है, और हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में डालिए, उसमें जो है तुरंत इशू करके सबसे पहले तो राशन दुकान, दूध का दुकान, सब्जी का दुकान खुलवाए हम लोग और उनके घरों तक हम लोग बाहर निकल करके हमेशा जो है किनको क्या दिक्कत है ये हम लोग देखने लगे। और लोगों का फोन भी आने लगा कि आज हमारे घरों में ये नहीं है वो नहीं है। तो जिनके पास तो पैसा था उनके घरों में लड़का के माध्यम से, वॉलंटियर के माध्यम से हमने भिजवा दिए। लेकिन इस बीच में ऐसा लगने लगा कि कुछ लोग दिहाड़ी मजदूरी करने वाले लोग हैं, उनके घरों में राशन नहीं है और बीमार लोगों के पास दवाई नहीं है, इनके घरों में क्या करें। तो सबसे पहले तो हम लोग घूम घूम करके 410 लोगों को चिन्हित किया कि जिनके घरों में राशन नहीं थे उनको है सो राशन देना है। 14 फाइनेंस से मेरे पास 11,600 रुपये मौजूद थे, लेकिन उससे हम लोग सोचे कि कुछ नहीं होगा, तो फिर कुछ निजी मद से या फिर कुछ समाज सेवी से हम बात किए कि नहीं, जिनके घरों में राशन नहीं है, जो मजदूरी डेली करते हैं वो डेली कमाते हैं डेली खाते हैं, लेकिन उनकी व्यवस्था करना मेरी नैतिक जिम्मेवारी थी कि उनके घरों में राशन हो, उनके बच्चों को खाना मिले। ये सोच के तो हमने वो 14 फाइनेंस के आपदा प्रबंधन से 11,600 रुपये मेरे पास थे और कुछ लोगों से मदद मांगे कि आप हमको मदद कीजिए जिनके घरों में राशन नहीं है, और मैं भी अपने घर से निजी मद से कुछ इस तरह से करके हम लोग सबसे पहले 50,000 का राशन खरीदे। राशन में रसोई का पूरा सामान था, चावल, आटा, तेल, मतलब वगैरह वगैरह, मास्क, साबुन, सब कुछ था उसमें। और उसका हम लोग एक पैकेट बनाना शुरू किए, पैकेट बनाए और गांव में, गांव के तो दो बार प्रतिनिधि हैं तो इससे तो मोबाइल का नंबर सबका है ही, व्हाट्सएप बना के उन लोग को जोड़ने लगे। और उसी बीच कुछ लड़का लोग को चिन्हित किए कि आपको एरिया के अनुसार जाना है, उनके घरों तक ये सामान पहुंचाना है ताकि उनकी दिनचर्या अच्छा बीत सके। इसके लिए फिर हम लोग पैकेट बनाए 10 केजी, 5 केजी और उनके घरों तक राशन पहुंचाने का काम किए और समुदाय के बीच में मास्क वितरण किए, साबुन वितरण किए। और उन लोगों को कोविड से बचाना था तो किसी भी तरह से, चाहे जो भी परिस्थिति हो, प्रशासन के साथ हो, यूनिसेफ के साथ हो या समुदाय के बीच में जाना हो, हम लोग गए और उसमें उन कोविड का गाइडलाइन का अनुपालन करते हुए घरों से बाहर निकलकर हर संभव यहाँ के जनता को मदद करने का काम किए। थैंक यू, आपने बहुत अच्छी तरह बताया हमें कि जैसे आपने अपने आप जो FC फंड्स जो आपके पास है, जो आप के अपने आप निजी तौर पे कर पाए और दूसरे लोगों को कैसे मोबिलाइज करके रिसोर्स सबको आप अपने कम्युनिटी में बेसिक राशन और हाइजीन के किट्स पहुंचा पाए। थैंक यू। अभी और लोगों के पास प्रश्न होंगे तो फिर हम आएंगे अगले प्रेजेंटेशन के बाद, ठीक है, वापस आपके पास। अगले हैं अनीता देवी जो बाराबंकी UP से है।
नमस्ते मैम। नमस्ते दीदी, आप आगा खान के ऑफिस से ज्वाइन कर रहे हैं? जी मैम। नमस्ते, बढ़िया। आपको आपने क्या किया पिछले साल में? आप तो शायद पानी और स्वच्छता पे काम करते ही आ रहे हो, पिछले साल की बात नहीं है, पहले से करते आ रहे हो, तो पिछले साल क्या अलग था जो आपने किया? जी नहीं, जब सब यानी हम लोग यानी स्वच्छाग्रही के काम पे पद पे काम करते थे। हाँ। तो यानी हर चीज स्वच्छता के ऊपर काम करते थे। तो आप पहले स्वच्छाग्रही थे? जी हाँ। तो हाँ बोलिए। सॉरी, जैसे टॉयलेट से है जुड़े, पानी से जुड़े, नल से जुड़े, या मैम नाली से जुड़े, या साफ सफाई से लेकर हम कुछ भी करते स्वच्छता के ऊपर काम करते, तो सबसे ज्यादा टॉयलेट पे फोकस करते थे। तो पिछले साल भी आपका यही फोकस रहा या उसे और भी बढ़ाए? जी और भी बढ़ा रहा है, यानी समाज में निकल के समझाना, बताना, जागरूक करना मैम, ये सब हमारा उद्देश्य था। अच्छा, आप किस चीज पे जागरूकता कर रहे थे? जी ज्यादा करके टॉयलेट पे, साफ सफाई पे, स्वच्छता पे और हैंड वॉश पे जी, इसलिए कि समय यानी कोरोना की बीमारी चल रही ना मैम जी, तो इसलिए यानी साफ सफाई, स्वच्छता, हैंड वॉश के ऊपर भी जागरूक कर रहे हैं गांव में मैम जी। जैसे हमारे यहाँ यानी एक प्रोजेक्ट चलता है मैम, एक 30 गाँव में है, तो थोड़े थोड़े लोग यानी चार चार गाँव में काम कर रहे हैं, तो हमने मैम चार गांव में काम किया तो 48 टॉयलेट बंद थे, जिसमें कंडा, लकड़ी, भूसा धरा था या रसोई घर बनाए, तो महिलाएं जागरूक नहीं थी, तो उनको घर घर जाके समझाते हैं, जागरूक करते हैं, वो टॉयलेट में जाना सिखाते हैं, हैंड वॉश कराना सिखाते हैं, साफ सफाई के बारे में ज्यादा करके बताते हैं मैम जी। और आपको इस टाइम पे कैसी चुनौतियां फेस करनी पड़ी? जी? आपको ये कोरोना के टाइम पे आप कौन सी चुनौतियां का सामना करना पड़ा? जी समुदाय लोगों से जुड़ने में समस्या आ रही थी, तो हम यानी एक दूसरे से यानी दूरी बना के बताते थे, जैसे आंगनबाड़ी के साथ में या सहायिका के साथ में या आशा के साथ में या एनएम के साथ में, यानी हम घर घर जाके दूर से यानी समझाते बजाते बताते थे। और मैम जी जैसे वो बाहर से बच्चे आते हैं तो उनको क्वारंटीन कर दिया गया रहा है, उनको भी साफ सफाई स्वच्छता से बता रहे, दूर से यानी सब कुछ करा देते रहे मैम। ठीक है, तो आप क्वारंटाइन में भी कुछ आप लोगों ने रोल प्ले किया था? जी। किस तरीके का? जी जैसे बच्चों को क्वारंटीन कमरे में कर दिया गया, तो उनको यानी बच्चों को जी जैसे बाहर से मजदूर आए। अच्छा। हाँ, तो उनको मैम यानी साफ सफाई स्वच्छता का और नाश्ता पानी का यानी व्यवस्था किया, उनको यानी कमरे में बंद कर दिया गया, यानी जो बाहर से आदमी आ रहे मैम तो उनको कमरे में यानी एक रूम मिला था कि एक रूम में चार लोग रहे, नाश्ता पानी चाय वगैरह सब मैम हम लोग पहुंचाते थे अपने घरों से बना के। अच्छा, क्वारंटाइन सेंटर्स में पहुंचाते थे फिर? जी मैम। ठीक है, थैंक यू। आपको कुछ इससे सीख मिली इस काम से पिछले साल में जो आप दूसरों के साथ शेयर करना चाहेंगे? जी मैम जी, जैसे हम लोगों को यानी एक दूसरे को समझाने में बहुत जागरूकता मिली, और मैम जी जैसे यानी एक दूसरे को समझाने में कुछ यानी अलग बदलाव निकलता, कुछ अलग निकलता है, तो उनको जो समझ डाल जाते हैं मैम, तो उनको यानी समझाने में ज्यादा अच्छा, एक दूसरे को वो समझाने लगती है। अच्छा, अगर लोगों को समझ आ जाता है तो वो आगे लोगों को समझाने में मदद भी करते हैं? जी मैम। तो वो ही जो शुरुआत में हम समझाते हैं उसमें काफी अटेंशन देके वो अच्छी तरह करें। जी थैंक यू। हमारे लिए अर्पिता कोई प्रश्न है? जी मैम, और भी हम आगे जागरूक करें महिलाओं। थैंक यू अनीता देवी जी। अभी और प्रश्न होंगे तो फिर हम वापस आपके पास आएंगे। जी थैंक यू। अर्पिता कोई प्रश्न है? हमारे पास प्रश्न है भावना जी के लिए।
भावना जी आपके लिए दो प्रश्न हैं। एक है कि जब कोविड का समय चल रहा था तो कैसी दिक्कतें आई आपको, बिकॉज आप एक तो आप आर्टिस्ट हैं, दूसरा आप आर्टिस्ट होने के बाद आपने एक बहुत बड़ा रिस्पॉन्सिबिलिटी आप निभा रही है कि लोगों को वॉश के लिए जागरूक करें, तो कैसी दिक्कतें आई और कैसे उनको आपने वो चैलेंजेस को आपने मिटिगेट किया, कैसे उनसे उभर के आई आप आगे, ये पहला प्रश्न है। दूसरा प्रश्न ये है कि आप जब अपना आपका जो परफॉर्मेंस होता है जब भी गांव वगैरह में हुआ या कहीं पे भी वॉश को लेकर के, तो उससे पहले की आपकी क्या तैयारी होती है, क्या आप स्क्रिप्ट पे ध्यान देते हैं और हर एक जैसे एक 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 जगह शो करने के बाद एक फीडबैक आता है उसको फिर से आप अपनी स्क्रिप्ट में डाल करके अगले जगह पे कि चलो इसको और थोड़ा एम्फसाइज करना था या कुछ ऐसा, क्या क्या आपका प्रोसेस क्या रहता है उस पे अगर थोड़ा सा बात करें तो। आपका माइक म्यूट है, उसको अनम्यूट कर लीजिए। जी जी थैंक यू कोविड के टाइम तो सारे आर्टिस्ट को प्रॉब्लम तो हुई थी, फाइनेंशियल तो बहुत ज्यादा हुई थी, मेंटल स्ट्रेस भी बहुत आ गया था, बट मेरे लिए ठीक था कि मैं एनजीओ के साथ काम कर रही हूँ, सीएमएफ और वन ड्रॉप के साथ, तो एक ये था कि मेंटल स्ट्रेस दूर करने के लिए था कि मैं ये काम में और ज्यादा इन्वॉल्व हो गई, गांव गांव जाके लोगों को अवेयर कर रही हूँ, तो मेरा दिन भी पूरा दिन निकल जाता था, खुशी मिलती थी कि लोगों को हम संदेश दे रहे हैं, और खास करके कोविड के टाइम पे बहुत ज्यादा वो जरूरी हो गया था लोगों को अवेयर करना कि हैंडवॉश बहुत जरूरी है, और दिक्कतें तो काफी सारी थी, रास्ते भर भी लोग परेशान कर रहे हैं कि मास्क एंड वो सभी सेफ्टी के साथ हम लोग कर रहे हैं, लोगों को वहाँ ऑडियंस को भी हम समझा कि थोड़ा डिस्टेंस बना के बैठे है ना, तो ये सारी चीजें भी थी, और हाँ ये जरूर है कि हम हर प्ले के बाद कुछ कुछ हमको नए नए आइडियाज मिलते रहते हैं, फीडबैक मिलते हैं, जैसे आप ऐसा नहीं ऐसा करें, तो नेक्स्ट हम लोग जब शो करते हैं तो हम उसमें डालते हैं वो चीजें, और प्ले तो हमारा काफी टाइम पहले से रेडी था तो हम लोग वही कर रहे हैं, बट कोविड के टाइम पे कोरोना को लेकर भी संदेश हम लोगों ने ऐड किए थे उसमें। कुछ लोग अच्छा लगता है कि आप भी फीडबैक देते हैं कि हमने आपका प्ले, एक जैसे अभी कुछ दिन पहले हुआ था, एक लड़की आके बोलती कि आपका ये प्ले मैंने मेरे पीहर में देखा था, और ये अभी मैं ससुराल है मेरा, और अभी बहुत ज्यादा मैं अपने इन-लॉज को कहती हूँ कि कहीं से आ रहे हैं आप तो हैंड वॉश करें, खेती बाड़ी से आ रहे हैं, मजदूरी से आ रहे हैं, तो आप हैंड वॉश पहले करें, तो अच्छा लगता है सुन के कि हमारे ड्रामा करने से उनको समझ में आ रहा है कि अब ऐसे वबली बोल देंगे जाके आप हैंड वॉश कर दें साबुन, तो शायद हो सकता है कि वो ना करें, पर जब एक्ट करके हम पूरा दिखाते हैं कि इसके साइड इफेक्ट्स कैसे होते हैं, बाद में बीमारियां होती है ये हॉस्पिटल्स एंड सब, तो अब वो लोग करते हैं तो बड़ा अच्छा लगता है कि हमारा काम समझ में आ रहा है लोगों को। जी एक हम वापस आएंगे आपके पास अगर और कोई प्रश्न हो तो। एक प्रश्न है शोभा जी के लिए। शोभा जी आपके लिए प्रश्न है कि जब कोविड का समय चल रहा था जैसे आप लोग पहले अवेयरनेस जनरेट करते थे, जैसे ट्रेनिंग हुआ या कोई भी किसी भी थीम पे जब आप अवेयरनेस की बात करते हैं, तो तब के समय तब के टाइम पे जैसा जो प्रोसेस आप लोग फॉलो करते थे, वो क्या कोविड के बाद कुछ चेंजेस उसमें आप लेकर के आई, बिकॉज काफी रेस्ट्रिक्शंस थी, काफी आपको भी बहुत सारी चैलेंजेस फेस करनी पड़ी, तो क्या चेंजेस वो आपने आप लेकर के आए अपने मैसेज को कम्युनिकेट करने के लिए, वो उसके ऊपर अगर थोड़ा सा बताए तो। मैम जब हम लोग काम करने लगे कोविड में निकल कर कि चेंज तो हुआ है, सबसे पहले जो हम लोग मेहनत किए तो उसमें है सो लोगों को बताए कि कोरोना क्या है और कोरोना से बचना चाहिए और बचने के लिए क्या क्या करना चाहिए, तो उसमें जो है हम लोग सबसे पहले तो साबुन मास्क सैनिटाइजर वितरण तो करते ही थे, लेकिन ऐसे हम लोग को लगा कि चेंजेस तो आया कि लोगों को हाथ धोना चाहिए, हाथ धोने से क्या मैंने क्यों जरूरी है हाथ धोने के लिए ये लोगों को बताएं,
उसके बाद है सो सैनिटाइज करना क्यों जरूरी है ये लोगों को बताए और ग्रुप के माध्यम से हम लोग ये किए भी, तो ये आया चेंज तो हुआ कि सबसे पहले जिस चीज के लिए हम लोग कर रहे थे उसमें हमें सफलता मिली कि हमारे गांव में हमारे पंचायत में जिस तरह से हम लोग मेहनत किए और उस का फॉलो किए लोग भी किए तो उसमें जो है किसी को कोई दिक्कत नहीं आई। तो ये चेंज हम लोग को लगा कि हाथ धोना क्यों जरूरी है, हम हाथ क्यों धोए, सैनिटाइज क्यों किए, घर से क्यों बाहर नहीं निकले। तो इसीलिए इसमें चेंज यही आया कि हम बाहर नहीं निकले, हम हाथ धोए, सैनिटाइज किए तो हम इस बीमारी से बचे, ये बदलाव आया। बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे पास अनीता जी के लिए भी एक प्रश्न है। अनीता जी, आपका जो स्वच्छाग्रही का जो एक्सपीरियंस रहा, क्योंकि आप स्वच्छाग्रही रह चुकी हैं पहले, तो स्वच्छाग्रही का जो एक्सपीरियंस रहा वो आपको इस कोविड के दौरान कैसे आपको हेल्प करा, कैसे आपको मदद मिली वो एक्सपीरियंस से काम करने के लिए। और भावना जी शायद जाना चाह रही हैं, उनको और भी काम है और भी बहुत सारे सेंसिटाइजेशंस करने हैं। तो भावना जी थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस, ओवर टू यू। अनीता जी आपसे जानना चाहेंगे आपके अनुभव के बारे में। जी क्वारंटीन के बरिया जी, कोरोना के बरिया में जी, यानी जो बच्चे क्वारंटीन में रहे उनको यानी साफ सफाई स्वच्छता के बारे में और सैनिटाइजर भी करवाया मैम, और उनको साथ साथ यानी हेल्प किया कि आप क्वारंटीन रहिए, 14 दिन घर मत जाइए और आपका परिवार सुरक्षित रहेगा, आप भी सुरक्षित रहेंगे, आपके बच्चे भी रहेंगे, गांव और देश सब स्वच्छ रहेगा। मैम जी जो जितनी साफ सफाई स्वच्छता करेंगे उतना यानी हम लोगों का फायदा मिलेगा। दूसरी बात मैम जी, जैसे आप बाहर निकलेंगे तो मास्क लगाएंगे, दूरी बनाए रखे, बिना यानी जरूरी की मत बाहर निकलना। तो अनीता जी की बातों में मैं कुछ जोड़ना चाहूंगी, जैसे कि जो स्वच्छाग्रही लोग थे उन लोगों ने जब पूरा ये जो व्यक्तिगत शौचालय बन रहे थे उसका इंफ्रास्ट्रक्चर तो काफी अच्छे से तैयार हो गया था, बट उसका जो फंक्शनैलिटी था वो अभी तक इंश्योर नहीं हुआ था ग्राउंड लेवल पे। तो अनीता जी ने जिस तरीके से वॉलंटरी भी सपोर्ट किया हम लोगों को, तो इन्होंने लाइक 48 शौचालयों को विदिन 4 ग्राम पंचायत इन्होंने फंक्शनल कराया। कोविड के सिनेरियो में जैसे हम सब समझ रहे हैं कि हाइजीन को हमें कितना ज्यादा मतलब हाईलाइट करना है, उसकी कितनी जरूरत है हमें, तो उसने सारी चीजों के ऊपर फंक्शनल किया। दूसरी बात कि इन लोगों को जो ट्रेनिंग मिला था हैंड वॉश करके, जो सही स्टेप है किस तरीके से हमें हाथ धोना चाहिए, इन सारी चीजों के बारे में इन लोगों को पहले से नॉलेज दी। और इवन अनीता जी ने इनका जो लोकल टंग मतलब जो लोकल लैंग्वेज है इनसे इनके बातों से लोग काफी इन्फ्लुएंस भी होते थे और इनके बातों को समझते भी थे कि अभी इस महामारी के समय में हमें हाथ धोना कितना ज्यादा जरूरी है और कितने सही तरीके से, क्योंकि गांव में ज्यादातर होता है कि लोग मिट्टी वगैरह का यूज करके हाथ धो लेते हैं, पर अभी साबुन से हाथ धोना क्यों जरूरी है वो अनीता जी ने काफी अच्छे से लोगों को इंटरेक्ट करते हुए बताया। दूसरा ये कि जो व्यक्तिगत शौचालय बने थे उसका यूज लोगों के बिहेवियर में आया, क्योंकि ये स्वच्छ भारत मिशन के तहत शौचालय बन तो गए थे पर अभी भी ग्राउंड रूल्स का यूज नहीं शुरू हुआ था, तो कोविड के दौरान उसका यूज अब इंश्योर कर पाए अभी। बहुत बहुत शुक्रिया। एक जनरल क्वेश्चन है, नित्या जी कुछ पूछना चाहते हैं। नित्या, यू वुड लाइक टू आस्क, आई कैन आस्क ऑन योर बिहाफ। मैं ये पूछना चाह रहा था कि कोविड के दौरान, लॉकडाउन के दौरान काफ़ी ऐसे खबर आती थी कि वायलेंस अगेंस्ट वुमेन बढ़ गया है, तो मैं आपसे ये पूछना चाह रहा था कि आपका कोई अनुभव हुआ था कि वॉश प्रबंधन को लेकर ऐसी कोई घटनाएं घटी थी कोविड के दौरान, कोविड के लॉकडाउन के दौरान, और उसका सामना किस तरह से किया। ऐसा कुछ आपका अनुभव रहा है आपके ग्राम पंचायत में? नहीं, ऐसा तो कुछ नहीं रहा है,
इसलिए साफ सफाई के बारे में अब महिलाओं बहुत ज्यादा जागरूक हो गई हैं। सर उनके साथ 4-5 साल काम किया है तो साफ सफाई अपने आप जानने लगी, इसलिए कि यानी साफ सफाई में ज्यादा फायदा है, इसलिए कि जो यानी हम बीमारी से लड़ते हैं तो सर गंदगी जिससे लड़ते हैं, गंदगी होगी तो बीमार होंगे, गंदगी नहीं होगी तो सर यानी हम बीमार नहीं होंगे, इसलिए साफ सफाई अब महिलाओं को ज्यादा जरूरी है। आप साफ सफाई करेंगी, महिलाएं साफ सफाई करेंगी तो उनको बच्चे भी साफ सुथरा रहेंगे तो बीमारी से यानी मुक्त रहेंगे मैम जी, इसलिए हमको अब साफ सफाई बहुत ज्यादा जरूरी है, महिलाओं को ज्यादा जागरूक करना, इसलिए कि उनको सबको परिवार को पालना पड़ता है, परिवार को देखना पड़ता है, इसलिए जैसे कि ऐसे कुछ नहीं रहते कि कोई घरेलू हिंसा किसी के घर में हो रहा है, मतलब महामारी के समय में किसी का घर ऐसा रहा है आपके आस पास में ही कि कुछ महिलाओं के साथ घरेलू हिंसा किए जा रहे हैं, मारपीट किए जा रहे हैं उनके पति की तरफ से ही, ऐसा नहीं नहीं सर ऐसा तो नहीं हुआ है सर, ऐसा तो होता तो हम लोग समाज में निकलते हैं कि हमारा हस्बैंड हमारा पति यानी कुछ नहीं कहता है समाज में, तो आप हिल मिल कर रहिए और लड़ाई झगड़े में क्या है मैम जी, सब लोग यानी ये दूसरे को समझ के रहिए, परिवार बना के रहिए मैम जी, ऐसा कुछ नहीं होता है, ऐसा होता है तो मैम जी हम लोग खुद जाके समझा देते कि देखो हम लोग समुदाय में निकलते हैं तो हमारा कुछ यानी नहीं पति कहता तो आप लोग क्यों लड़ झगड़ रहे हैं, आप सब लोगों को एक होके रहना चाहिए जी। अखिल जी का एक सवाल है, अखिल विल होल्ड ऑन टू दैट क्वेश्चन, विल कम बैक टू दैट बिकॉज दैट्स आई थिंक विल पार्क इट आफ्टर वी आर फिनिश्ड विद आवर क्लस्टर 3। शुक्रिया शोभा जी, अनीता जी, हमारी जो आर्टिस्ट थी भावना जी, सबका बहुत बहुत धन्यवाद। विल मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्लस्टर जो हमारा थर्ड क्लस्टर है, जहाँ पे हम बात करेंगे सबसे पहले एक आशा वर्कर है रहिता घोष मंडल जो बीरभूम वेस्ट बंगाल से है। रहिता जी वाटर फॉर पीपल से काफी समय से जुड़ी हुई है बट यहाँ पे हमारे साथ भी हैं रहिता जी, और रहिता जी ने किस तरीके से और एक बहुत ही ऐसे एक प्रॉब्लम को वो डील कर रही थी जो शायद कोविड के समय पे किसी ने ध्यान ना दिया हो, लोगों ने सोचा हाथ कैसे धोएंगे, खाना कैसे खाएंगे, हमारी लाइवलीहुड्स का क्या होगा, बट ये एक ऐसा हिस्सा है और क्योंकि ये एक पर्टिकुलर ग्रुप को बहुत ज्यादा इफेक्ट करता है, जो महिलाओं को सबसे ज्यादा इफेक्ट करता है मेंस्ट्रुअल हाइजीन, इसके ऊपर उन्होंने काम किया। तो मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ, आमी आपके एखाने वेलकम करछी आजकेर दिने, आपनी जे एलेन एंड आपनी जे आमादेर साथे समय स्पेंड करते राजी हुए छेन। सो व्हाट आई एम ट्राइंग टू एक्सप्लेन हर इज दैट आई वेलकम हर हियर दैट शी पिक्ड ऑन दिस टॉपिक व्हिच पॉसिबली वी स्टिल आर नॉट डूइंग इनफ। सो रहिता जी आपका अनुभव, आपका जर्नी, आपने क्या किया उस समय पे, अगर आप उस पे थोड़ा सा बात कर सके। आकाश यू कैन ट्रांसलेट इन केस दैट्स अ चैलेंज। या रहिता जी विल बी मोर कंफर्टेबल इन बंगाली सो शी विल बी स्पीकिंग इन बंगाली, आई वुड ट्राई माय बेस्ट टू ट्रांसलेट इट। ठीक है थैंक यू। नगर जिज्ञेस করছেন যে আপনি কি করেছিলেন এই লকডাউনের সময়, আপনি কি কাজ করেছিলেন বা আপনার রোল কি ছিল, কিভাবে আপনি কাজ করেছেন? আমি একজন আশা কর্মী, আমার নাম রহিতা ঘোষ মন্ডল, আমার নাম রহিতা ঘোষ, আশা কর্মী আমি, আমার আমি একজন বাঙালি, আমার 4টি গ্রাম আছে, 4টি গ্রাম মধ্যে দেবতলা একটি ছোট্ট গ্রাম, পিছিয়ে পড়া গ্রাম জঙ্গলের মধ্যে, সেখানে যাতায়াতের কোনো ব্যবস্থা থাকে না, কিন্তু সেই লকডাউনের সময় হ্যাঁ তারা বাড়ির মধ্যে থাকতো, কাছাকাছি কোনো বাজার এসব ছিল না, তারা তারা বাড়ির মধ্যেই আবদ্ধ হয়ে থাকতো, কিন্তু তাদেরকে খাওয়ার ব্যবস্থা করে দেওয়া হতো, পঞ্চায়েত থেকে দেওয়া হতো, তারপরে এবারে এবারে বাইরে থেকে কারো যদি আসতো বাইরে থেকে, এবার গ্রামে বাইরে থেকে যদি কেউ আসতো, গ্রামে থেকে বাইরে কেউ যেত, তাদেরকে আমরা প্রত্যেক দিনই আমরা সাইকেল করে দিয়ে সেই দূর আমাদের গ্রাম, আমি যে গ্রামে বাস করি তার থেকে আমাদের যে গ্রামটা আছে সেখানে 4 কিলোমিটার দূর সাইকেলে দিয়ে সাইকেলে যেতাম আমরা, সেখানে মেয়েগুলোকে তাদেরকে ব্যবস্থা করে দেওয়া হতো, সেই সময় ছিল না
সেনে পিলিকুন আমি সেনা সেই না বয়স হন্তি কালে যে মেয়েগুলো নিয়ে আমরা মিটিং করতাম আমি কে অ্যাডোলেসেন্ট মেয়েগুলো নিয়ে মিটিং করতাম কিন্তু তারা এই ন্যাপ কিনে সেই সময় বাজারে বন্ধ কাছাকাছি কোনো বাজার তখন পর্যন্ত তার বিভিন্ন সমস্যার সম্মুখীন হতো তাদেরকে বলতাম যে ওয়াটার পিপুলে একজন ওয়াটার পিপুলে সৈকি মিত্র বলে একজন ও কাছে ফোন করে জানতে পারলাম যে রৌনক নামে একটা এনজিও আছে তার মাধ্যমে এই যে কাপড়ে তৈরি প্যাড হ্যাঁ সেগুলো পিছিয়ে পড়া মেয়েদের দিয়ে কাছ থেকে পাঠিয়ে দেওয়া হতো আমাদেরকে জানিয়ে দিলাম ও কাছ থেকে ওদের কাছ থেকে পাওয়া যাবে এবং তাদের সাথে যোগাযোগ করে যেতাম তাদের সঙ্গে মিশিয়ে যেতাম আমি যখন প্রথম কাজ করি তাদের সাথে তখন একদম প্রথম কোনো ওরা তো সাঁওতালি ভাষা কোনো বুঝতে পারতো না বিভিন্ন ভাষার সম্মুখীন হতে হতো আমাকে তারপরে ওদের সাথে আস্তে আস্তে ধাপে ধাপে ওদের সাথে মিশে গিয়ে এখন ওরা আমাকে খুব ভালোবাসে খুব ইয়ে করে আমার যোগাযোগ করে দিয়ে ওদের নিয়ে নানা রকমের সমস্যার সম্মুখীন হয় ওরা কারোর কাছে এমনি কোনো অসুবিধা বলে কারোর কাছে ফেস করতে পারে না কিন্তু আমি আশা করি হিসাবে আমি সমস্ত কিছু ফেস করে তাদেরকে তাদের কাছে তাদের বিভিন্ন সমস্যার সম্মুখীন হতে হয় সেগুলো আমি তাদের পাশের দিকে তাদের সুযোগ সুবিধা করিয়ে দিই বুঝিয়ে দিই বলে দিই এভাবে ওদেরকে আমি পাশে থাকতে তার সাহায্য করতে চাই What she is trying to say is that she is an Asha worker and it is her duty to move around in the communities with her cycle, in the conduct meeting with adolescent girls, with the mothers. It is her duty. So during the COVID times, what she noticed that government was providing with rice, with all the food grains and other items, but the adolescent girls who were present in the communities, what happened was that they were not going to schools. So previously they were getting the free sanitary napkins from the school itself. But what happened was that during the COVID, the schools were closed. So there was no access to any sanitary napkin. So what she did was there's a local NGO named Ronak. It is in Rajnagar only. And what it does is that it prepares sanitary napkins made out of clothes and distributes it to the in various government facilities in hospitals and other places. So she contacted with that Ronak NGO and through liaison, she tried her best so that the Adivasi girls in Demurtala village could be provided with the sanitary napkins. Right. Do we have any questions from anyone? Yeah, we'll take them after the other two presentations. Yes, sure. I can ask one question here. I'll ask in Bengali because I know that language. I'll take a little privilege there. Rohita, apni jokhon community te kaj korin, emni dekhun emni menstruation niye lokjon khub ekta chorcha korte chay na. সেই ক্ষেত্রে যখন কোভিড এর সময় হয়েছিল তখন এটা আরো একটা এরকম টপিক হয়ে গেছিল যার কোনো অ্যাটেনশন কোনোভাবেই দেওয়া হয়নি তো সেটা তাহলে সেখানে আপনার যে সব থেকে বড় লার্নিং মানে আপনি যেটা ভাবছেন যে সব থেকে বড় আপনার একটা শিক্ষা হলো এই কোভিড এর সময় যেটা হয়তো আমরা সবাই একটু আপনার অনুভব থেকে পেতে পারি কি আপনার সব থেকে বড় So what I'm trying to ask her is menstrual hygiene anyways is a very sensitive topic and in rural and urban communities we still refrain ourselves from talking deeper into it but and COVID was an add-on to it and COVID had so many other issues which were gaining all the limelight where menstrual hygiene had taken a backstage so what was her bigger learning as someone who has been with the community for such a long time And what is her biggest takeaway from this situation? Akash, if there is any challenge with the Bengali, if you can. কি চ্যালেঞ্জ আপনি কি কি অসুবিধা আপনার হয়েছিল সেটা আপনি বলবেন ওটা তো আদিবাসী গ্রাম ছোট একটা গ্রাম ওরা সাঁওতালি ভাষা কথা বলতে পারে না আমি যখন ছোট ছিলাম বিভিন্ন আমার 14 বছর ধরে বিভিন্ন সমস্যার সম্মুখীন হতে হয়েছিল নানা রকম দিকে বুঝিয়ে বুঝিয়ে এখন অনেকটা সুযোগ সুবিধা হয়ে দিতে পেরেছি এটাই আমার ধন্য তাদের পাশে দাঁড়িয়ে যে সুযোগ সুবিধা দিতে পারি এইসব বুঝাতে পারি কোথায় কি সমস্যার সম্মুখীন হতে হয় তারপরে আমরা বিভিন্ন বাধা অতিক্রম করতে হয় আমাদেরকেও সেই বাধা অতিক্রম করে ওদিকে পাশে দাঁড়িয়ে তাদেরকে তারা যেন
সুখে থাকতে পারে এরকম ভাবে তাদেরকে পাশে দাঁড়িয়ে। কোভিড এর সময় তারা এই বাড়ি থেকে বাইরে বেরোতে পারতো না, বাইরে থেকে বেরিতে পারতো না কোভিড এর সময় প্রচন্ড ইয়ে, সেই সময় তাদেরকে এরকম স্যানিটারি ন্যাপকিন মাস্ক ব্যবহার করতে বলা হতো, তারপরে হ্যান্ড ওয়াশিং জন্য স্যানিটারি দেওয়া হতো, এগুলো আমরা দিয়ে আসতাম তাদের কাছে, পৌঁছে দিতাম এবং এভাবে ওদের সাথে আমরা মিশে যেতাম। আদিবাসীরা আমাদেরকে প্রচন্ড ভালোবেসে সাহায্য করেছে, এটা আমার প্রাপ্য সব থেকে, যে আমি এই কাজে ওদের কাজে সাহায্য করে ওদের হৃদয়কে জীবনকে জয় করতে পারছি, এটাই আমার বড় প্রাপ্য। So our thing her main challenge was that the village in which she worked, Demurtala village, it is a tribal village, so it was her main challenge because she is a non-tribal, and the main problem was the language, because she didn't understood their local Santhali language, so it was her first problem. So she tried her best to overcome that challenge, and her main what she has received is the love bonds that she has received from the Adivasi people, which she remembers a lot, that the love, the warmth that she had received from the adolescent girls, from their parents, it is something which she wants to cherish. Apitadi. Yes. Nice. Thank you so much, Akash. Moving on next, up next we have a video nominated by whatever people from for Hemlata Shaw. Hemlata Shaw is a Mohalla Watson committee member who carried out hygiene promotion during the pandemic. Can we have the video, please? Yeah. जो लोग बात नहीं कर रहे हैं मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि वो अपने अपने माइक्स को म्यूट करके रखें ताकि बाकी सबको सुनाई दे क्लियरली। एगो माइक नहीं खुलना हो मेरा नाम हेमलता है, मैं कम्युनिटी मेंबर की तरफ से बात कर रही हूँ, आप लोगों को कुछ बताना चाहती हूँ। ये COVID-19 के बारे में है। COVID-19 जब स्टार्ट हुआ, जब शुरू हुआ था, तब बहुत ही इंसान को बहुत प्रॉब्लम फेस करना पड़ा था। मैं यहाँ अपने एरिया में घूम कर देखी, बहुत सारा प्रॉब्लम हो गया था। उसके बाद मैंने डिसाइड किया कि मैं अपने एरिया के काउंसिलर के पास में जाऊंगी, तो सो मैं गई उनके पास में, गई उनसे बात की कि ऐसा ऐसा प्रॉब्लम है हमारे यहाँ पर COVID-19 के वजह से, जो हमारे एरिया में प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं जो लोग, उनको आप थोड़ा हेल्प करिए, जैसे कि राशन वाशन हो गया तो आप प्लीज़ थोड़ा सा राशन हम लोग के एरिया में डिस्ट्रीब्यूट करिए। तो जिसके वजह से मैं काउंसलर के पास में गई, उनको ये सब बात बोली, उन्होंने राशन दिया, उसके बाद हम लोग यहाँ आए। फिर हम लोग घर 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 घूम कर, मैं और मेरी कम्युनिटी मेंबर घर घर घूम कर ये राशन का उन लोगों में वितरण किया। पर वितरण करने से पहले एक बात मैंने उन लोगों को समझाया कि ये जो COVID-19 समस्या जो चालू हुई है, सिर्फ हम लोगों को नहीं सावधान रहना है अपितु अपने बच्चे लोग को भी सावधान रखना है। बाहर ना जाएं, भीड़ भाड़ इलाके में ना जाएं, खाने से पहले साबुन से हाथ धोएं, बच्चों को हाथ धुलाएं, बाहर जाने से पहले मास्क यूज़ करें, सैनिटाइज़र का यूज़ करें, बाहर से अगर आप आते हैं तो हाथ धोएं, मुंह धोएं, पैर धोएं, सैनिटाइज़र साबुन ये सब यूज़ करें, और मास्क तो एकदम मत भूलें। ये सब बात उन लोगों को मैंने बताया। उसके बाद मैंने घर घर में राशन डिस्ट्रीब्यूट किया। फिर कुछ देर बाद देखा कि एक समस्या समाधान हुआ, उसके बाद दूसरा प्रॉब्लम आ गया, देख रहे कि पानी जो सब लेने जाते हैं तो क्या होता है, सब एक साथ चले जाते हैं, मतलब अलग अलग नहीं, सब एक साथ। तो COVID-19 फॉलो हो कहाँ रहा है? अगर उसको फॉलो करना, उसे बचना है तो हम लोग को उसको फॉलो करना होगा, कुछ नियम उसमें भी मानना होगा। आगे पीछे थोड़ा सा समय लगेगा, पर पानी तो सबको मिलेगा, थोड़ा टाइम लगेगा। तो इसके वजह से मैं और मेरी कम्युनिटी मेम्बर फिर एक मीटिंग सेलेक्ट की हम लोग। मीटिंग में क्या बात हुआ, किस विषय पर चर्चा हुआ कि जैसे ये पानी भरने जो जाते हैं, जो सब एक साथ हो जाते हैं, तो ऐसा ना हो। तो मैंने क्या किया, पानी जहाँ भरने जाते हैं हम लोग, वहाँ पर नल के पास में घेरा बना दिया, सर्कल कर दिया, ताकि जो लोग पानी भरने आए
उस सर्कल में खड़े रहें। सर्कल में खड़े रहने से क्या हुआ, डिस्टेंस मेंटेन हो सकेगा। तो वो करने के बाद जो लोग पानी भरने आते थे तो वो सर्कल में खड़े रहकर लाइन बाय लाइन पानी लेकर जाते थे, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ। इतना कुछ करने के बाद भी हम लोग को जो हम लोग का एरिया है, हम लोग के काउंसिलर के हेल्प से और हम लोग के यूनिट मेंबर की तरफ से जो मैंने किया उन लोगों का हेल्प, इस सब करने के बाद हम लोग का जो एरिया है वो कोविड 19 से मुक्त रहा। इसके लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ। नमस्कार। Thank you, Shaini, for that. I think we have with us, we have one Mukhya with us, jo Wardha district se hai, Maharashtra se. Renuka ji, aap, haan, ye. Renuka ji, haan. Renuka ji, bahut bahut swagat hai aapka. Aap Maharashtra se hai, Wardha se hai, and by now we all know ke Maharashtra mein sabse zyada दिक्कतें आई हैं इन टर्म्स ऑफ कोविड की परिस्थिति को हैंडल करने में। आप अगर थोड़ा सा आपका जो अनुभव रहा उस समय और कैसे आपने उन चैलेंजेस को मिटिगेट किया और कैसे आप वहां से उभर के आई तो थोड़ा ये भी इंस्पायरिंग रहेगा सर। नमस्ते ऑल रिस्पेक्टेड मेंबर्स। मैं महाराष्ट्र में वर्धा जिले में सेलू तालुका करके हूँ, वहां की सरपंच हूँ रेणुका रविंद्र कोटमकर। 2019 में सरपंच बनी थी, अभी पौने दो साल हो गए। जब मार्च 2020 में कोविड का असर भारत में होने लगा था तभी सबसे बड़ी समस्या थी कि पंचायत लेवल पे कैसे हैंडल किया जाए, यानी गांव के नाते जो मैं मुखिया थी तो उससे ये मुझे भारी समस्या थी कि मैं अब गांव कैसे हैंडल करूंगी। उस समय प्रशासन की जैसे सूचना आने लगी तो सबसे पहले मैंने तो ये जाना कि मैं अकेला तो कुछ कर नहीं सकती हूँ, मगर मुझे इस चीज में सामने आना बहुत जरूरी है ताकि लोगों को मैं इससे अवेयरनेस कराऊं और लोगों में गांव में कोरोना का ये ना हो, प्रादुर्भाव ना हो, उसके लिए मैं लोगों को सतर्क कैसे करूं। इसलिए सबसे पहले मैंने एक समिति बनाई, कोरोना निवारण समिति का देखरेख समिति करके, क्योंकि सब लोगों को मिलजुल के ही मैं काम कर सकती थी ऐसे मैंने महसूस किया, क्योंकि अकेला हम कुछ कर नहीं सकते थे। इसलिए मैंने एक समिति बनाई 11 जनों की और उनको सब काम उनकी सभी सभा ली, जैसे आरोग्य विभाग से, आशा, आंगनवाड़ी सेविका, टीचर्स, पोस्ट ऑफिस, मुझे ये सभी जो 17 कर्मचारी जो पंचायत लेवल के अंडर काम करते हैं उन सबकी क्या बोलते मीटिंग ली सोशल डिस्टेंस में रखकर, और उनको सबको अपना काम समझा दिया कि अपने को आगे अब क्या करना है कर, और उनको उनकी उनके जो काम थे वो समझा दिए, और ग्राम पंचायत सदस्य और कुछ महिला और युवाओं को साथ में लिया और उनकी समिति स्थापन करना। जैसे उस समय में जब लॉकडाउन लगा था तो सबसे पहले बाहर गांव वाले आने वाले लोगों की, हेलो, बाहर गांव से आने वाले लोगों को रोक लगाना बहुत जरूरी था ताकि गांव में कोरोना ना फैले। इसलिए हमने सबसे पहले तीन तीन लोगों का जो गुट बनाया है जो सुबह 7 और 8 बजे जब बाहर गांव के लोग अनाज बेचने या फल बेचने या कुछ बेचने गांव में आते थे उनके ऊपर रोक लगाई जाए, इसलिए उनका एक चक्कर वो लोग लगाते थे, शाम को एक चक्कर लगाते थे और डोर टू डोर थोड़ा सा ऑब्जर्वेशन कर देखते थे कि किसी के यहाँ बाहर गांव से कोई आया तो नहीं, या फिर किसी ने अननेसेसरी किसी ने एंट्री तो नहीं कर ली। इसलिए और वो सभी का रिपोर्ट हमको शाम तक क्या जो सरपंच होते नाते मैं सबसे उनसे वो रिपोर्ट ले ली थी कि क्या पोजीशन है अभी गांव में। और उस समय में हम एक भी दिन घर नहीं रह पाए, हमको हर दिन गांव में ऑफिस में दिन भर 11 से 5 बैठकर सभी चीजों का जायजा लेते थे, और उस वजह से मेरे गाँव में कोरोना का फैलाव हुआ नहीं। इस वजह से मैं सेटिस्फेक्शन हुई कि नहीं, मैंने प्रिकॉशन जल्दी लेने की वजह से मैं कुछ अच्छा कर पाई। और इसमें महिला और युवाओं का मुझे बहुत सपोर्ट मिला, क्योंकि जब भी मैंने उनसे बात करने की कोशिश की
तो जैसे जेंट्स लोग या फिर ज्यादा उम्र वाले थे वो लोग बोलते थे कि ऐसा कुछ है ही नहीं, ऐसे कोई बीमारी नहीं, आप कुछ भी बताते हो, कुछ भी करने लगाते हो हमें. तब मुझे ऐसा महसूस हुआ कि मैं कैसे फेस कर पाऊंगी. तो इस वक्त मुझे युवाओं से और महिलाओं से मोटिवेशन मिला कि नहीं मैडम, आप जो बताती हो जय हमारे बच्चों के लिए बहुत जरूरी है. और उनके मोटिवेशन की वजह से मैं इसमें काम कर पाई. जैसे पंचायत के चौथा वित्त आयोग के फंड के अधिकारियों ने जो सूचना दी थी उसमें से हमने लोगों के घर घर जाके सैनिटाइजर और मास्क बांटा. लेकिन सैनिटाइजर और मास्क बांटने के समय उसका यूज कैसा किया जाए वो भी हमने बताने पे ज्यादा गौर दिया. क्योंकि लोग आमतौर पे मास्क लगा के हनुटी के नीचे रख देते तो मास्क का सही उपयोग नहीं कर पाते थे. तो उन्हें बार बार उन्हें समझाना पड़ता था. एक बार दो बार खींच जाते थे लोग. आप समझ सकते हो कि कोरोना की परिस्थिति ऐसी थी, लोग की खींच जाते थे. कभी दो बातें भी लोगों की सुननी पड़ती थी पर खुद पे संयम रखना पड़ता था. उन्हें एक बार समझना पड़ता, दो बार समझना पड़ता, पर तीसरी बार वो समझ जाते थे. जब उन्हें प्यार से अपन विश्वास में लेकर जब उनसे संवाद किया जाता था, जब मैंने जाना कि हम जब उनसे ज्यादा ये होते हैं कि ज्यादा संवाद करते हैं तो मैंने संवाद पे ज्यादा भर दिया. जैसे जैसे हम उनसे बातें करते हैं वैसे वैसे लोग खुलते जाते हैं और अपने को काम करने में दिक्कत कम होती है. इस चीजों का सामना मुझे चैलेंजेस भी बहुत एक्सेप्ट करने पड़े पर धीरे धीरे मैं हमने सब लोगों ने मिलकर और सभी लोगों ने मिलकर ये काम किया. जैसे आशा वर्कर, आरोग्य सेवक, गांव की युवाएं, महिलाएं, तो इन सभी के वजह से हमने वो कोरोना पे मात करने की कोशिश की. पर अभी की फिलहाल की पोजिशन ऐसी है कि महाराष्ट्र में कोरोना के जो रुग्ण है वो संख्या सबसे ज्यादा है. तो वो बोला तो काल समय निकल गया जब कुछ इतनी दिक्कत नहीं, पर अब कोरोना के पेशेंट गांव में निकलने लगे हैं तो इसलिए अब हमारे ऊपर ज्यादा जिम्मेदारी रखनी पड़ी. अब इन लोगों को होम क्वारंटाइन करने के समय उन्हें बहुत प्यार से समझाना पड़ता है क्योंकि ये लोग चिल्लाने लग जाते हैं कभी कभी. इन चीजों का भी सामना करना पड़ता है कि हम काम कैसे करें, हम काम पे कैसे जाए. और सबसे बड़ी चीज मैम तो ये है कि आर्थिक परिस्थिति लोगों की बहुत नीचे चली गई है क्योंकि एक अकेला इंसान अगर ये हो गया तो वो काम पे नहीं जा सकता. और उस वजह से उसको तो हमने इस समय ऐसा किया कि जो लोग समझो ने जरूरत है उन्हें हम मनरेगा के काम में लगाने की कोशिश मैंने की. क्योंकि मनरेगा के काम मैंने इस बार ज्यादा लिए तो जो घर में जो ज्यादा दिक्कत है उनके घर में के ऐसे हमने 15 मजदूर मनरेगा के काम में लगाए तो जिन्हें हम मदद कर सकते. और इस समय में जैसे पारधी बेड़ा करके आता है जो बंजरा बस्ती होती है उन लोगों को भी काम होता है. तो फिर हमने स्वयंसेवी संस्था जैसे हम लोग सदस्य हमने सबने मिलकर उनके राशन भी बांटा, किट भी बांटी कि किसी बच्चों को जरूरत है उनको किताबें बांटी. यानी हमसे जितना हो सका हमने सबने मिलकर क्या बोलते मदद की. और इसमें एक बात मैंने ये भी जानी कि ये सीखने को मिला मुझे कि अपनी आपत्ति का सामना हम कैसे किया जाए. ग्राम पंचायत लेवल में जब हम सरपंच मुखिया करके करते तो ऐसी परिस्थिति कभी आई नहीं. और इस परिस्थिति में इसका सामना कैसा किया जाए तो ये भी हमने सीखा कि इसी परिस्थिति में लोगों को हम जितना संवाद किए लोगों को जितना हम उनके साथ में अटैच तो उस आपत्ति का सामना करने के समय ज्यादा तकलीफ होती नहीं है. हम आसानी से वो बात धीरे धीरे कर पाते हैं अगर हार ना माने तो ये मैं वो कर पाए. जी रेणुका जी थैंक यू सो मच. काफी बड़े चैलेंजेस थे आपके और आपने बड़े बहादुरी के साथ उन सारे चैलेंजेस को मिटिगेट भी किया. हम वापस लौटेंगे आपके पास कुछ क्वेश्चंस के साथ. इन द मीन टाइम वी विल मूव ऑन टू आवर नेक्स्ट. वी हैव आवर नेक्स्ट लीडर फ्रॉम वॉश. वी हैव विद अस प्रशंसा गुप्ता. प्रशंसा इज द जल गर्ल. शी हैज ऑलरेडी रिसीव्ड एन ऑनर फ्रॉम द सेक्रेटरी ऑफ जल शक्ति मिनिस्ट्री फॉर हर एक्सीलेंट वर्क इन कुआं तालाब जिया अभियान. शी कंटिन्यूज टू वर्क फॉर द सेम कैंपेन इन इट्स फेज टू एज वेल. हर इनोवेटिव वर्क ऑन रेन वाटर हार्वेस्टिंग हैज ऑल्सो बीन वाइडली रिकग्नाइज ड्यूरिंग द बांदा डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन इनोवेटिव एंड स्टार्टअप समिट 2019. प्रशंसा आप हमारे साथ जुड़ी हुई है और हमारी आवाज अब तक आ रही है. लेट्स वेट एंड सी इफ प्रशंसा रिस्पॉन्ड्स बिकॉज शी वाज हैविंग इंटरनेट कनेक्टिविटी इश्यूज. राइट सो आई विल जस्ट यूज दैट टाइम टू काइंड ऑफ रीकैप सम ऑफ व्हाट रेणुका जी शेड. I think something that has been useful and that has been coming through is keeping in touch with community members, communication. और ये शोभा देवी जी ने भी बोला है और अनीता देवी जी ने भी बोला है कि आराम से समझाना और अच्छी तरह समझाना, सही जानकारी देना, पूरी जानकारी देना.
this has been one of the key things that has helped them in their work with the communities. Also, that there has been financial implications, and as local representatives or as sarpanch, mukhya, ye manrega aur dusri government programs ka convergence ka bhi key point raha hai. और आप लोगों ने 15 फाइनेंस कमीशन के भी फंड्स यूज किए हैं बेसिक किट्स हाइजीन और फूड के लिए. सो दैट हैज बीन आल्सो वेरी गुड टू हियर. आई डोंट थिंक प्रशंसा इज हियर. वी आर गोइंग टू मूव टू शिप्रा. शिप्रा इज अ प्रोफेशनल इन द वॉश सेक्टर फॉर द लास्ट 20 इयर्स. शिप्रा पानी और स्वच्छता के काम पे पिछले 20 सालों से काम कर रही है. उन्होंने गवर्नमेंट के साथ काम किया है, मिनिस्ट्री लेवल पे नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस के साथ काम किया है, फिक्की में आईएससी के साथ काम किया है. सो शी इज वर्क्ड विद वेरियस स्टेकहोल्डर्स ओवर ऑल ऑफ दीज इयर्स इन रूरल एंड इन अर्बन. प्रेजेंटली शी इज वर्किंग विद यूनिसेफ इन उड़ीसा एंड शी इज वर्किंग बोथ ऑन अर्बन एंड रूरल वाटर एंड सैनिटेशन एंड लुकिंग एट हाउ दीज कुड बी seen together in a more aligned manner to be able to respond to the challenges in both these areas. The question for Shipra we have is, Shipra, you work closely with the government. What is the kind of leadership you've seen amongst women bureaucrats in the last 1 year? And then we'll move on to other women in different walks of life. Okay, thanks Ruchika and the team for inviting me. And I think I'm privileged. मुझे बहुत खुशी हो रही है कि यहाँ पे विमेन चैंपियंस को देख के. सो अगर हम उड़ीसा के कॉन्टेक्स्ट में देखें तो विमेन लीडर्स हैव प्लेड अ वेरियस रोल एट वेरियस लेवल्स, नॉट जस्ट ब्यूरोक्रेट्स बट वेरियस लेवल्स. एंड आई एम श्योर हियरिंग द स्टोरीज फ्रॉम, आप सबकी स्टोरीज सुन रही हो, स्वच्छग्रही हो या बबीता जी की स्टोरी सुना है या जिस भी लेवल का स्टोरी सुन रही हो, आपकी कहानियां आई थिंक बहुत ही इंस्पिरेशनल है. एंड ऐसे ही वुमेन्स हमको आगे इस बड़े पैंडेमिक से बाहर निकलने में मदद कर रही हैं. उड़ीसा में भी कोविड सिचुएशन बिगड़ने शुरू किए जब कोविड में माइग्रेंट्स वर्कर्स वापस आना शुरू किए. महाराष्ट्र, दिल्ली वगैरह वो स्टेट था जहाँ पे बहुत हाई कोविड शुरू हुआ, अर्बन सेंट्रिक शुरू हुआ. लेकिन जैसे ही माइग्रेंट्स वापस आना शुरू हुए तो कोविड यहाँ पे बुरी तरह से बढ़ना शुरू हुआ. एंड दीज माइग्रेंट्स वे बोथ in where reach going back to urban pockets, slum areas as well as the rural areas. So puri tarah se phail gaya tha. To ek behtareen cheez jo Odisha ne ki thi wo thi ki decentralized covid management kar diya tha aur ye management gram panchayat level pe chala gaya. To har gram panchayat mein ek temporary medical camp chuna gaya jahan pe logo ko wahan pe rakha gaya tha taki wo वहां पे उनके सिम्टम्स कोविड क्वारंटाइन किया गया और जब देखे कि सिम्टम्स नहीं आ रहे हैं तो उनको घर वापस भेजा गया. लेकिन इस पूरे दौरान में वेदर इट इज अ टेम्पररी मेडिकल कैंप और क्योंकि लोग घरों में रह रहे थे कुछ लोग होम क्वारंटाइन थे, इस पूरे ड्राइव को जो मैनेज किया है आई थिंक कोविड वॉज अ कन्वर्जेंट एफर्ट्स ऑफ वेरियस डिपार्टमेंट्स. एक डिपार्टमेंट का एफर्ट नहीं है. यहाँ पे हेल्थ जहाँ खड़ा हुआ है, विमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट वहीं खड़ा हुआ है, SC/ST डिपार्टमेंट. सो आई हैव सीन द विमेन लीडर्स इन ब्यूरोक्रेट्स, अगर हम बोलें हेल्थ में, यहाँ पे जो MD NHM है शी इज अ विमेन लीडर. यहाँ पे हम WCD की सेक्रेटरी बोले, मिशन शक्ति जो है यहाँ पे, दोज आर विमेन लीडर्स. सो अगर SC/ST, सो आई हैव सीन विमेन driving this and making it, I think it has proved that women are better managers, whether it is at the bureaucratic level or whether it is, so they have proved that step. And COVID, and I think Odisha is one of the good examples where COVID has been managed wonderfully at all levels. Agar main aur ek thoda sa kehna chahti hu ki sirf bureaucracy nahi, COVID ek aisa situation tha aur ek naya situation tha jahan pe ये हर एक के लिए नया था और हर एक को एक वर्क करने की कोशिश कर रहा था. आई थिंक मीडिया ने भी बहुत बड़ा रोल प्ले किया है क्योंकि सबको कोने कोने तक लोगों को जानकारी मिल रही थी. तो इवन विमेन जर्नलिस्ट आई थिंक बाहर खड़े होके हम जिस तरह से रिपोर्टिंग कर रहे थे, जानकारी दे रहे थे, तो जानकारी हर एक के पास पहुंच गई थी और जानकारी के अभाव नहीं था. लेकिन
जो बहुत चीज इम्पोर्टेंट है यहाँ पे, जो लोगों ने बताई कि लोग घर घर जाके वो इन्फॉर्मेशन दे रहे थे, वो बहुत क्रिटिकल है क्योंकि ये बिहेवियर चेंज का मामला है। यहाँ पे पब्लिक हेल्थ की इशू की बात, इट इज अ पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी, कोविड इज अ पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी, और इसमें बिहेवियर चेंज करना बहुत जरूरी है। तो इसमें अगर हम इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन, जहाँ की लॉकडाउन है, जहाँ की मूवमेंट इतना रेस्ट्रिक्टेड है, किसी के घर में कोई आने को देने को तैयार नहीं, आपको पता नहीं इस घर में कोविड है या नहीं, आप इस सिनेरियो में आप देखते हैं पुलिस कर्मी तैनात है, कई महिला कर्मी तैनात है, इस समय आप सैनिटरी वर्कर्स रास्तों में आपकी सफाई कर रहे, आपकी सिटीज की, आपके गाँव की सफाई कर रही है ताकि आपका शहर या आपका गांव साफ रह सके। आपके स्वच्छाग्रही, आपके ट्रिपल ए आंगनबाड़ी वर्कर, ANM, ये सारी फील्ड में जाके काम कर रही हैं, इतना काम कर रही हैं कि ताकि आप लोग बार बार मास्क, सबको पता है मास्क पहनना जरूरी, लेकिन ये बार बार आपको नहीं बताया जाए, बार बार टोका ना जाए, बार बार जानकारी ना दिया जाए, तो ये चीज अपने प्रैक्टिस में नहीं आती है। तो आई थिंक एवरी वुमन, जैसे कि मैंने बताया उड़ीसा में ग्राम पंचायत लेवल पे चला गया तो विमेन सरपंच, मैंने एक सरपंच महिला सरपंच को सुना आई थिंक झारखंड से, एवरी वन हैज टू बी सैल्यूटेड हाउ दे हैव मैनेज्ड, क्योंकि सिर्फ ब्यूरोक्रेट या सिर्फ कम्युनिटी लेवल वर्कर्स नहीं, ये आई थिंक जो कड़ी बनी है ऊपर से नीचे तक, और उड़ीसा में एक चीज है, इट हैज लर्न फ्रॉम इट्स हैंडलिंग वेरियस डिजास्टर, इट इज अ डिजास्टर प्रोन स्टेट, सो कैसे कम्युनिकेशन ऊपर से नीचे तक जाए, किस तरह से हर एक स्तर काम करे, ये चीज बहुत क्लियर है, और उसी स्तर पे हम देखते जाते हैं कि ये इंफॉर्मेशन पहुंचती है, और इंफॉर्मेशन जो पहुंचती है वो हमारे आदतों में कैसी आती है। तो यही मेरा कहना है कि हर क्षेत्र में, और वाटर एंड सैनिटेशन एक एसेंशियल सर्विस है, आप घरों में बैठे हैं, आप इमेजिन कीजिए आपके घर में पानी नहीं है, तो विमेन ब्यूरोक्रेट्स केम सो दैट आपके घरों में पानी आ सके, वो जिसमें मूवमेंट नहीं है, लेकिन वो हमारे कई सारे इंजीनियर्स जो औरतें हैं वो सब मर्दों के साथ कंधे से कंधा मिला के हमारे इस डिफिकल्ट सिचुएशन में आपके घरों तक पानी पहुंचा रही हैं। तो आई थिंक विमेन हैव डन मार्वेलसली वेल, and Odisha has proved that women leaders and champions have really made it successful. Thanks, Shipra, and thanks for giving the examples that are there, both at the state, district, and at the community levels that have played a key role. You even mentioned the media and the journalists as key stakeholders to reporting what's working and what's not. आपसे एक प्रश्न था कि अगर आपने काफी उदाहरण दिए कि कैसे स्वच्छाग्रही ने, ANMs ने, जो प्रशासन में महिलाएं हैं स्टेट लेवल में, डिस्ट्रिक्ट लेवल में, उन सब ने इम्पोर्टेंट रोल प्ले किया है। अगर आपको एक चीज पूछी जाए कि आपको क्या लगता है स्ट्रेंथन करने की जरूरत है आगे जाके, अगर हम पानी और स्वच्छता की सर्विसेज के बारे में बात करते हैं, डिजास्टर टाइम पे बात करते हैं, तो आपको क्या लगता है कि किस चीज को स्ट्रेंथन करने की जरूरत होगी आगे जाके? मुझे लगता है कि जिस तरह से बहुत सारे हीरोज निकल के आए हैं इस कोविड के टाइम पे, आई थिंक वी आल्सो नीड टू रिकॉग्नाइज अ लॉट ऑफ पीपल हु आर, जैसे फॉर एग्जांपल सैनिटेशन वर्कर्स, पैंडेमिक से पहले इनके काम को इतनी इंपॉर्टेंस नहीं दी जाती थी, लेकिन आज के डेट पे आई थिंक पीपल हैव रियलाइज्ड देयर इंपॉर्टेंस। मैं दो तीन चीज और बोलना भूल गई अपने लास्ट कन्वर्सेशन में, विमेन ऑल्सो हमारे यहाँ पे मिशन शक्ति बहुत इम्पोर्टेंट एक सेक्टर वो है, WCD के अंदर में मिशन शक्ति आता है, जो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स है उसमें करीब 6 लाख सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हैं, तो काफी चीजें, मैंने इफ आई कैन टेल यू दैट SHGs आर इन्वॉल्व इन मास्क मेकिंग और या कहीं कहीं तो सोप मेकिंग, ये विमेन आर ऑल्सो इन्वॉल्व इन रनिंग द FSM। आई हैव हर्ड वन ऑफ द वुमेन टॉकिंग फ्रॉम वन ऑफ द आई थिंक with Sarthak, one of the women that talked about from the episode. Yeah, so there are women who are cutting across every sectors and they are taking up the challenge. So I think these women, stories of these women needs to come out and more recognition needs to happen. That's my first suggestion. Second is I feel,
the onus of hygiene, hygiene has come in the forefront. Hygiene अभी इतना importance ले लिया है. मैंने अभी कोविड के समय में कह रहे हैं कि वैक्सीन निकल गया है, वैक्सीन लगवा भी रहे हैं लोग, लेकिन फिर भी हैंड वॉशिंग का कोई तोड़ नहीं है. हैंड वॉशिंग, वेयरिंग अ मास्क, ये सोशल कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर्स उसके बाद भी करना है. तो हाइजीन फोरफ्रंट में आ गया है और इसकी काफी हद तक जिम्मेदारी औरतों पे भी है. इफ यू लुक एट घर पे, अगर कोई सैनिटरी वर्कर फॉर एग्जाम्पल गोज आउट टू वर्क, उसको वापस आके भी, या बच्चा कोई बाहर जाता है, कोई भी बाहर जाता है, उसके बाद वापस जब आते हैं तो उनकी साफ सफाई, रख क्लीनलीनेस, एवरीथिंग फॉल्स ऑन अ वुमन टू अ लार्ज एक्सटेंट. तो इसमें हम इस कोविड टाइम पे आई थिंक इट हैज मेड एवरीबॉडी रियलाइज, बट वी ऑल्सो नीड अ काइंड ऑफ हाइजीन रोड मैप टू टेक इट फॉरवर्ड, हाउ वुमेन एंड अदर की स्टेक होल्डर्स कैन प्ले एन इम्पॉर्टेंट रोल इन टेकिंग इट फॉरवर्ड. थर्ड, आई हैव अनदर सजेशन. अगर हम कोविड से जैसे जैसे नंबर घट रहे हैं और अभी कुछ सेकेंड वेव ऑफ कोविड देख रहे हैं, तो इस दौरान में, क्योंकि वुमेन आर बेटर काउंसलर्स एंड बेटर, दे हैव एन इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन स्किल्स, ये भी देखा गया है कि अगर हम अभी मास्क पहन कर, कभी कभी क्या होता है कि थोड़ी देर में मास्क गले पे आ जाता है, नेक पे आ जाता है, कई बार हम सोशल डिस्टेंसिंग भूल जाते हैं. तो इसके रिफ्रेशर कोर्सेज या रिफ्रेशर अवेयरनेस लेवल, मैंने वीमेन कैन गो बैक एंड डू द रिफ्रेशर ट्रेनिंग्स और कम्युनिकेशंस टू द पीपल बैक इन द कम्युनिटी. तो इस तरह की चीजें मुझे लगता है कि विल हेल्प पीपल टू टेक थिंग्स फॉरवर्ड. And plus, I think women can be everybody's, women can make water everybody's. Aaj World Water Day hai, and International Women's Day ke paas hi hum ye celebrate kar rahe hain. So women can lead this campaign on water, whether it is water, water conservation, hygiene, COVID prevention, every aspect. I think women can make this place. They can help us come out of this pandemic and be prepared for any other future pandemics or difficult situations going forward. Shipra ji, I have one question, and in fact I would also like to know ki I would repeat one of the questions which has come, ki jo violence against women related to wash during the times of COVID, aap representing, you know, a different part of women leadership, how is that, how does that see those coming in, या cases report हुई, या किस तरीके से उनको ये किया गया, या बिल्कुल भी नहीं हुई, जैसा अर्पिता, can you repeat the question? There was a call, I couldn't hear it properly. Right. So एक अलग aspect ये भी निकल के आया COVID के दौरान कि there was an increase of violence against women for wash as well during the times of COVID. तो कैसे, I mean, what is your stand? I mean, what representing a different form of leadership of women, how does that form of leadership react to it, or maybe kya unka kya vichar hai, ya kaise cases aaye nahi aaye, kuch jo pehle report ho rahi thi ekdam report hona band ho gayi, ya kis tarike se ye cheezon ko affect kara is pure COVID ke mahol ne. See, in terms of wash facilities, I have seen people at times following social distancing at the community water points or in a community toilet. People at times, because of the fear of COVID, they have gone out, and there could be an increase of cases. But there is no data right now. There could be anecdotals, but there is no data to say. But we are doing a survey in the urban slum locations where we have seen that there is an increase in open defecation to some extent because the people feared using a community toilet. But on the other hand, I am not too sure about the violence related to wash activities. But other violences I know of have increased. For example, maybe beating of the child or being abusive, because at times you are at home and you have not ventilated, or you are too tired when you come back. There are abusive cases in terms of child abuse and female abuse have been reported. Those are also anecdotals, but in terms of wash, I don't have too much of examples. Thanks, Shipra. If anyone has any questions,
the time to ask. Otherwise, we are closing. If Prashansa has joined, I don't think so. I think we had one question from Akhil, which we can put to all the leaders over here. Akhil ke question ka, okay. So I'll just read out Akhil's question, which was, any difference found in community engagement and participation in the pandemic this year? Koi change aapko dikha jo pehle community participation hota tha ya pandemic ki wajah se wo kami kam ho gayi bad gayi ya ek to obviously social jo physical distancing aur jo restrictions the jo wo khatam ho jane ke baad kya change dikha kya wo participation jo community engagement tha change maker ki taraf se wo zyada bad gaya ya unko zyada samajh mein aaya ki hamara jo role hai wo beyond jo mandated role hai uske परे है तो ऐसा कुछ समझ में आया आपको ये सारे चेंज मेकर्स को है जितने भी हमारे साथ आज जुड़ी हुई है कोई भी इसको उत्तर देना चाहे या इसके बारे में कुछ बोलना चाहे तो बोल सकते हैं मुखिया जी से मैं रिक्वेस्ट करूंगी रेणुका जी हमारे साथ जुड़ी हुई अगर वो इसके ऊपर कुछ बोलना चाहे शोभा जी वे हैव या आई थिंक रेणुका जी आप कुछ बोलना चाहते तो बोल सकते हैं आप म्यूटेड हैं अगर अनम्यूट कर लें तो जी मैम किस बारे में बोला प्लीज रिमाइंड हाँ तो ये पूछ रहे थे कि जो कम्युनिटी की पार्टिसिपेशन है वो ज्यादा बढ़ी पैंडेमिक के बाद जो पहले आपको सपोर्ट मिल रहा था वो थोड़ा सा हिचकिचाहट था पैंडेमिक के दौरान लोगों के मन में जो जो चेंजेस आया जो बिहेवियर चेंज की हम बात करते हैं या तो फिर जो अप्रोच चेंज की बात करते हैं वो दोनों तरफ से होता है हमारी तरफ से भी एज इन लीडरशिप की तरफ से भी होता है और जो है कम्युनिटी वहां पे उनकी तरफ से भी तो क्या कोई चेंज निकल के आया वहां से कम्युनिटी पार्टिसिपेशन को आप कोई सुधार आपने देखा चेंजेस तो काफी नजर आए अभी पहले जब मुखिया या सरपंच होते थे तो वो लोगों से ज्यादा इंटरेक्शन नहीं होता था उनका वो खाली है ने ग्राम पंचायत ऑफिस और काम बस इसी अभी के नए जो रूल्स आए हैं या कुछ गवर्नमेंट के जो ही पॉलिसीज आई है तो इसमें सबसे ज्यादा जैसे ग्राम सभा के माध्यम से हम लोगों से जुड़ते हैं वैसे हर योजनाएं लोगों के माध्यम से ही यानी उनको अख्तियार में लेके या उनको विश्वास में लेके ही उनको हम आगे कर सकते हैं यानी उसमें पारदर्शिता आए ऐसा आप बोल सकते हैं कि यानी लोगों को हर लोगों को यानी एक घर छोड़ा तो एक दूसरे घर में हम योजनाओं की जानकारी लोगों को पहुंचाना बहुत जरूरी होता है क्योंकि अगर लोगों को विश्वास में रहे तो अपन कोई सा भी काम नहीं कर सकते इसलिए काम में पारदर्शिता बहुत आई है इस वजह से कम्युनिकेट का अपने समुदाय जो है महिलाओं युवा है तो इन सब लोगों को सभी चीजों की जानकारी जो है वो हासिल हो गई है पहले जैसे लोगों में अभी अवेयरनेस आ गया है कि ग्राम पंचायत में कौन सी योजनाएं आती है कितना पैसा आता है कितना खर्चा होता है ये सभी बातें लोग जानने लगे हैं लोगों में उत्सुकता होने लगी खासकर महिलाएं जानने लगी है बचत गट के माध्यम से इसलिए समुदाय और हमारे जैसे लोक प्रतिनिधियों का जो अटैचमेंट है वो काफी नजदीक हो चुका है और उस वजह से एक बेनिफिट ये भी हुआ है कि कोई भी योजना जो हम कार्यान्वित करते हैं तो वो करने के समय हमें दिक्कतें नहीं आती है हम आसानी से कर पाते हैं क्योंकि हम लोगों में जुड़े रहते हैं इसलिए हम उनको अगर हम उनके फायदे की योजनाएं अगर लोगों तक पहुंचा है और उनसे उनको अगर लाभ हो रहे तो फिर उन्हें कोई दिक्कत होती नहीं है लोक प्रतिनिधि से ये मैंने जाना है काम करने के समय जी बहुत बहुत शुक्रिया do we have any other questions or we can close कोई और सवाल है कोई किसी से कुछ भी पूछना चाहे तो आप पूछ सकते हैं हमने जैसे बोला और शिप्रा ने मेंशन किया था कि विमेन की स्टोरीज विमेन लीडर्स हर स्तर पे हैं और इनकी स्टोरीज कैप्चर करना बहुत इम्पोर्टेंट है ये हम लोग एक्चुअली एक कंपेंडियम में करेंगे अभी कोई कोई स्टोरीज हम लोगों ने साथ में इकट्ठी की हैं आपको अगर और एंट्रीज देने हैं आप अगर विमेन लीडर्स को जानते हैं और उनकी स्टोरी आप इसमें इंक्लूड करना चाहते हैं तो आप नित्या या शाइनी को लिख सकते हैं और टिल द एंड ऑफ दिस वीक मतलब कि
26 तारीख तक इसको आप सबमिट कर सकते हैं. Other than that, we are good, Arpita, to close. Right. इसके साथ साथ हमारे पार्टनर IIHS हैं जो स्टोरीज कलेक्ट कर रहे हैं. हम we can just paste the link over here also, which can be seen, which can be viewed sometime whenever people find it appropriate. Thank you, Ruchikant, and सभी को शुक्रिया. सबसे सबसे अहम जो बात है आज के वर्ल्ड वाटर डे में, जो इसका अगर हम निचोड़ निकालें या इसकी जो पूरी पूरा सारांश है अगर उसको हम देखें, तो यही था कि एक तो है कि विमेन लीडरशिप ने हमने विमेन लीडरशिप इन वेरियस लेवल्स, चाहे वो कम्युनिटी मोबिलाइजर हो, हाइजीन एडुकेटर हो, या वो टॉप लेवल ब्यूरोक्रेट हो या आर्टिस्ट हो, हर एक स्तर पे महिलाओं ने आगे बढ़ के अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को निभाया. क्यों निभाया? क्योंकि कहीं पे एक रियलाइजेशन है कि दे आर लीडर्स, बेटर मैनेजर्स, और एक क्राइसिस के टाइम पे उनको पता है किस तरीके से उस सब्जेक्ट को वो हैंडल करें. और क्योंकि आज वर्ल्ड वाटर डे है, ये हम सबके लिए भी एक लर्निंग है कि वाटर सैनिटेशन, हाइजीन हमारी जिंदगी का उतना ही बड़ा हिस्सा है और उतना ही इम्पॉर्टेंट हिस्सा है जितना कि दूसरी चीजें हैं, जैसे हमारा लाइवलीहुड हो गया, हमारी खुद की फैमिली हो गई. जो जल है तो जीवन है जो हम बोलते हैं, तो वो कहीं कहीं पे और भी इंस्टेंसेस हैं, और ये पैंडेमिक ने बहुत जगह आके हमको प्रूव कर दिया है. सो विद दिस हम सभी लीडर्स को जिन्होंने जिस भी क्षेत्र में रहकर आगे बढ़ के वाटर और वॉश के लिए काम किया है, हम सभी को थैंक यू बोलते हैं, उनका नमन करते हैं और उनको अप्रिशिएट करते हैं. मैं क्लोज करना चाहूँगी विथ फ्यू लाइन्स. आई एम श्योर बहुत लोगों ने ये लाइनें सुनी होंगी, मैं फिर से दोहराना चाहूँगी क्योंकि मुझे लगता है कि ये बहुत अप्रोप्रिएट है इस समय पे. सो फ्यू लाइन्स फ्रॉम अ पोएम. तो खुद की खोज में निकल, क्यों तू हताश है, तू चल, तेरे वजूद की समय को भी तलाश है. जो तुझ से लिपटी बेड़िया, समझना इनको वस्त्र तू, ये बेड़िया निकाल के बना ले इनको शस्त्र तू. चरित्र जब पवित्र है तो क्यों ये है दशा तेरी, ये पापियों का हक नहीं के ले परीक्षा तेरी. तू खुद की खोज में निकल, क्यों तू हताश है, तू चल, तेरे वजूद की समय को भी तलाश है. सो विद दिस लास्ट लाइन्स, थैंक यू एवरीबडी फॉर पार्टिसिपेटिंग, थैंक यू एवरीबडी फॉर योर टाइम, यू हैव अ ग्रेट इवनिंग. Thank you. And thank you to all the women leaders जो अपनी stories आपके हमारे साथ share की. Thank you.